Please confirm that I am audible. Yes, sir. भाई लोग मेरी आवाज आ रही है? Yes, sir. Okay, welcome to the 13th lecture of Signals and Systems. Today we are going to start the chapter number 5, which is the discrete time Fourier transform. In the last week, we have looked at the properties of the continuous time Fourier transform, and we solved few examples and problems which involve those properties. So today's chapter is all about the Fourier transform of a discrete time signal. So just like in chapter number 4, we have first built the intuition, the derivation, and then we have seen few problems and examples, and then we went towards the properties. The same is going to be followed in this chapter as well. So you are going to look at, you are going to see that the intuition and the derivation is pretty much similar like the chapter number 4. Similarly, the properties are more or less very similar like the chapter number 4. So most of the content is going to be similar like chapter number 4, with the only difference is that the chapter number 4 was about the continuous time signals and chapter number 5 is all about the discrete time signals. So the topic of the discrete time Fourier transform, that is today's topic, and we will try to look at the derivations and all. Okay, just like the previous chapter, let's first see the intuition, how we arrived at the DDFT relation, how we can derive that. So the discrete time Fourier series pair is written over here for your reference. This is what we have studied in chapter number 3, Fourier series. So the Fourier series simply states that the any periodic signal, in this case we are discussing about the discrete time signal, so any periodic discrete time signal can be represented as a linear combination of scaled harmonically related complex exponents. So this e, k, q, omega naught, n are the harmonically related complex exponentials, where k is an integer with the value of 0 plus minus 1 plus minus 2 and so on. Then this a, k are the Fourier series coefficients. Okay, these are the Fourier series coefficients, and the expression is written over here. One important thing over here is that the summation which is being done in the discrete time Fourier series is carried over period n only. As you can see that the summation is being done over period n only. Similarly over here, the summation is done over period n only. While the continuous time Fourier series, over here we have the minus infinity to infinity. So the first question of today's lecture is, can anybody recall and tell me why the summation in this particular term is done only over n, which is actually the period? Why the summation is over n? Sir, usme bataiye ek minute ke baad jo hai na wo repetition start ho jati hai, to fir repetition jab start hoti hai to wo fir jo sample hai wo dobara repeat hona shuru ho jate hain, to isliye hum jo hai na wo ek period mein lete hain, to wo ek period ke andar hi unique sare aate hain ek ke baad. Ji sir, दोबारा रिपीट करें। सर मैं ये कह रहा हूँ कि जो हमारे पास डिस्क्रीट टाइम में होता है ना, वो ये होता है कि एक पीरियड के अंदर अंदर जो है ना, वो बेसिकली हमारे पास यूनिक सैंपल होते हैं, तो एक पीरियड के बाद जो है ना, वो रेपिटेशन स्टार्ट होना शुरू हो जाती है, मतलब वो यूनिक नहीं रहता, क्योंकि कंटिन्यूस टाइम में तो यूनिक रहता है लेकिन डिस्क्रीट टाइम में यूनिक नहीं रहता, इसलिए हम जो है ना वो समीशन में वो डिस्क्रीट टाइम में वो एक ही पीरियड में जो है ना वो लेते हैं। कोई और बताना है सर, ये
सर ये पीरियोडिक नहीं है इसलिए लेते हैं सर, ये एक ही पीरियड के अंदर इसलिए लेते हैं, इसके बाद ये पीरियड रिपीट नहीं होता इसलिए। एनीबॉडी एल्स? नॉन पीरियड कोई और? डिस्क्रीट में इंटीजर लेते हैं सर, डिस्क्रीट टाइम। जी बेटा, जी जो फीमेल बात करना चाह रही है, करें बेटा बात। सर डिस्क्रीट में इंटीजर होते हैं ना, फुल नंबर होते हैं, पॉइंट में वैल्यूज नहीं आती इसलिए। एनली एनीबॉडी एल्स? सर बेसिकली सर जिसकी वजह से सर हम एंड टू एंड लिख देते हैं सर। दोबारा बताइए सर। हर टू पाई के बाद सर सिग्नल रिपीट होना स्टार्ट हो जाता है और सर इस एन की सर इस टाइम पीरियड के अंदर ही सर ये जो वैल्यूज होती हैं सर सिग्नल की सर वही यूनिक होती हैं, इसके अलावा यूनिक नहीं होती सर। टू पाई के बाद रिपीट होना शुरू हो जाता है, डिस्क्रीट टाइम सिग्नल रिपीट होना शुरू हो जाता है हर टू पाई के बाद। सर पीरियडिक पीरियडिक सिग्नल सर। कौन सा पीरियडिक सिग्नल? क्या एक डिस्क्रीट टाइम पीरियडिक सिग्नल टू पाई के बाद रिपीट होना शुरू हो जाता है? तुम लोग मुझे सिग्नल का बता रहे हो कि भाई डिस्क्रीट टाइम सिग्नल रिपीट करना शुरू करो। ओ भाई डिस्क्रीट टाइम सिग्नल का इससे क्या लेना देना है? डिस्क्रीट टाइम सिग्नल का कोई भी पीरियड हो सकता है और वो किसी के पीरियड के ऊपर भी रिपीट कर सकता है। द करेक्ट आंसर वाज कि जो कॉम्प्लेक्स हार्मोनिकली रिलेटेड कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल यहां पे लिखे हैं, ये सिर्फ n डिस्टिंक्ट होते हैं, ठीक है। दीज आर n डिस्टिंक्ट, देयर आर ओनली n डिस्टिंक्ट हार्मोनिकली रिलेटेड कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल्स, और इसी का प्रूफ हम लोगों ने पीछे भी देखा है। तुम लोग मुझे डिस्क्रीट टाइम सिग्नल की कहानियां सुनाए जा रहे हो जिसका ऐसे कोई लेना देना ही नहीं है। तो बेटा जी द करेक्ट आंसर इज, आप जाके देखें ना जरा अपने रजिस्टर्स को, अगर ओपन करें जो नोट देते हैं चैप्टर नंबर 3 पे जाके देखें, ये पॉइंट हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ, ठीक है। तो वहां पे जब फोरियर सीरीज हम चैप्टर नंबर 3 डिस्कस कर रहे हैं तो वहां पे जाके देखें, तो वहां पे मैंने ये प्रूव किया हुआ है जहाँ पे मैंने बताया कि देयर आर ओनली एन डिस्टिंक्ट यूनिक हार्मोनिकली रिलेटेड कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल्स इन द केस ऑफ द डिस्क्रीट टाइम सिनेरियो। सो दैट वॉज द करेक्ट आंसर। आप लोग मुझे सिग्नल डिस्क्रीट टाइम सिग्नल लगे हुए जिसका दूर दूर से कोई लेना देना नहीं है इसके साथ, मैं आपको दिखाता हूँ जहाँ पे हम लोगों ने ये चीज प्रूव की थी ताकि रिकॉल हो जाए। ये तो वो चल रही है यहाँ पे, आई थिंक शायद ये देखें, ये बेटा जी जब हम डिस्कस कर रहे थे ये मैंने लिखा हुआ, देयर आर ओनली एन डिस्टिंक्ट डिस्क्रीट टाइम एक्सपोनेंशियल्स, ठीक है। ये वो लाइन थी जो मैं अभी आपसे पूछ रहा था, और ये हार्मोनिकली रिलेटेड कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल लिखे हैं आपके सामने, ई जे के ओमेगा नॉट एन, ठीक है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे के प्लस एन एन निकाला है, यहाँ पे इसको सब्स्टिट्यूट किया, और हमने ये देखा कि यार फाइव के प्लस एन ये जो एक्सप्रेशन है, ये एक्सप्रेशन 5k plus n, n is equal to 5kn. जिसका मतलब है कि there are only n distinct discrete time exponentials. Okay? So that is the correct answer. You guys are telling me that कि discrete time signal का period ये होता है, फलाना ये होता है, फलाना ये, which is all rubbish. This is the correct answer जो कि यहाँ पे mentioned है कि discrete time exponentials जो है वो unique नहीं होते, सिर्फ n होते, इस वजह से यहाँ पे ये complex exponentials है ना। तो इस वक्त जो मैंने यहाँ पे समेशन की है वो समेशन मैंने सिर्फ ओवर एन की है, क्योंकि सिर्फ एन यूनिक होते हैं मेरे पास या डिस्टिंक्ट एक्सपोनेंशियल होता है। दैट इज व्हाट हैज बीन टोल्ड, ये आप लोगों को बताया गया है चैप्टर नंबर 3 के अंदर, एंड दिस इज व्हाट आई हैव आस्क्ड ओवर हियर अगेन। एनीवेज ये जिस बेटा जिस बच्चे ने आंसर किया रोल नंबर 20 सर,24 20 20 okay so
now let's look at the derivation of the discrete time Fourier transform. One thing, Fourier series is computed for the periodic signals, while the transform can be computed for both periodic and non-periodic signals. So what we do over here is, first of all, we have this periodic signal, which you can see is repeating itself. So the period could be, depending upon how the period is defined here. So the period could be from this point to this point. Okay, this could be one period after, because three samples are three samples, which give a repetition for here. So X hat N is basically a periodic signal, which is drawn over here. And then there is another signal, X of N, which is drawn only for one single period, and all the rest of the samples are zero. So this is a periodic signal, X hat N, so we can write its Fourier series. It can be represented in form of the Fourier series. So X hat N is equal to summation AK EJK to pi N over N, which is the Fourier series relation. What's the relation? This relation. Okay. Using this expression, I have written the X hat N expression. And then AK are the Fourier series, okay, which is again written by using the this particular expression over here. Okay. So by doing that, what we have done is we have written the, we have represented X hat N, which is the periodic signal in terms of the Fourier series. Now let's see how did we are. So now in the next step, as we can see that within this particular range, this X hat N is equal to X of N within the one period, or what I can say is this is equal to X hat N is equal to X of N during the range of the minus N1 to N2. When N is greater than or less than minus N1, sorry, greater than or equal to minus N1, or less than or equal to N1, then what we can see is that X hat N is equal to X of N. And this is exactly what we have done over here. So the summation is done over one period. So the period is drawn over here inside the blue lines. So what we can do is, what we have done is, we have changed the limits from minus N1 to N2, which is from minus N1 to N2. And then instead of the X hat N, we have written X of N, which is according to this particular expression. So this summation is over one period, and this one period is basically from this point to this point. And within this one period, our signal is equal to this particular signal within the range of minus N1 to N2. So this is exactly what we have done. Okay, so in the next stage, X of N is written. So in the next stage, we have simply written, instead of minus N1 to N2, minus infinity to infinity, because all the rest of the samples in X of N are basically zero. All these samples are zero. So it doesn't matter if I write minus N1 to N2 or minus infinity to infinity. In fact, we can write from this point, we can go back to this point, because minus infinity to infinity, then we can write minus N1 to N2, and then we can substitute the samples values X of N. These are the same steps which we have followed in the continuous time Fourier transform case as well. Next, we are going to define a function which we are going to call an envelope function. So this one, this particular expression which is written over here, is the envelope function. So this is the envelope function which we have defined over here, and the expression is written over here. The only difference is now in the notation. So this notation which I have written over here is for the discrete time Fourier transform. Now recall, when you were discussing the continuous time Fourier transform, the notation which we have utilized is this one, X J of omega. So this notation is for continuous time Fourier transform, and when it's going to use a discrete time Fourier transform, he is going to write e raised to the power J of omega. So this is my envelope function which is written over here, and now I'm going to use this particular definition to define my Fourier series. So this particular expression A of K can be written as in this particular form by using the envelope function definition. So what we can see over here is that I have written 1 over n
and then instead of the x e j omega, I have written x e j k omega naught. So that is the same expression. The only difference is that I have used the envelope function definition over here. Finally, this particular expression x of n, which is written over here, is rewritten again, but this time we have substituted the value of Fourier series a of k. So x hat n is equal to a of k, this particular notation which we have used over here. So a of k is equal to 1 over n x e j k omega naught, and the rest of the terms are the same. So yahan pe we can write over here like this. This is also equal to k summation over n a of k e j k omega naught n. So basically omega naught is 2 pi over n, which is substituted in this particular expression. So the same expression is written over here. The only thing is we have substituted the value of a of k, which is 1 over n x e j k omega naught, and then we take the term x comes over here in a similar fashion. Finally, there is an approximation which we are going to do, which we have done in the continuous time Fourier transform scenario as well. So that is something which we are going to do over here. So first, instead of n, we know that omega naught is equal to 2 pi over n. So what I can do is I can write n is equal to 2 pi over omega naught. So over here is 1 over n. So 1 over n is going to be omega naught over 2 pi. So from this expression to this expression, we have simply substituted the value of 1 over n, which is omega naught over 2 pi. All the rest of the terms are written as it is. Now, from this point to this point, we have done a certain approximation which we have also followed in the discrete time Fourier transform scenario. So can anybody recall or koi mujhe bata sakta hai ki yahan se x at n se xn humne kis tarike se likha hai, wo kya approximation hai jo ki humne yahan pe use kiya hai, jo ki maine continuous time Fourier transform mein bhi aap logon ko batayi. Anyone? सर उसमें फ्रिक्वेंसी जो थी वो डिस्क्रीट हो जाती हैं, जब हम दूसरे में आते थे तो वो कंटीन्यूअस फ्रिक्वेंसी हो जाती थी. ठीक है, तो चले पहले मुझे ये बताएं यहाँ पे कि ये x hat n xn किस तरह बन गए. यहाँ पे ये x hat n जो था ये xn किस तरह बन गया, ये कब बनता है, क्या क्या करना पड़ेगा मुझे इफ आई वांट माय x hat n बिकम इक्वल टू x ऑफ n, पहले ये बताएं. क्योंकि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो इंटीग्रल है ये समेशन बन गई है, यहाँ पे ओमेगा नॉट डी ओमेगा बन गया है, के ओमेगा नॉट जो है वो ओमेगा से रिप्लेस हो गया है. तो व्हेन विल दिस हैपन, ये कब होता है सर, जब टी अप्रोचेस टू इनफिनिटी होगा. बेटा टी तो है ही नहीं इसके अंदर, तो जरा दिमाग इस्तेमाल करो ना, मुझे बताओ क्या अप्रोच करेगा इनफिनिटी को. एन अप्रोचेस टू इनफिनिटी. उसी को बात करने दो जिसने पहले टी वाला आंसर दिया है. हाँ भाई बच्चे, क्या अप्रोच करेगा इंफिनिटी को सर? यहाँ पे n है तो फिर n करेगा, कैपिटल n, बिकॉज द पीरियड इन द डिस्क्रीट टाइम इज डिफाइंड विद द कैपिटल n अल्फाबेट. ठीक है, कैपिटल t बेटा जी हम लोग कॉन्टिन्यूस टाइम के लिए यूज करते हैं. सो व्हेन द कैपिटल n व्हिच इज द पीरियड व्हेन दिस अप्रोचेस टू इंफिनिटी, सो व्हाट हैपेंस ओवर हियर इज इफ यू कैन सी x at n जो है, अगर मैं देखूं, अगर ये n, ये दिस इज द पीरियड. अच्छा, वी कुड हैव आल्सो टेकन द पीरियड, मैं ये भी बता दूं, यहाँ से यहाँ पे भी पीरियड लिया जा सकता है और ये जीरो से लेके एन तक भी पीरियड लिया जा सकता है. द बोथ आर सेम, मैंने आपको बताया था पीरियड आप मल्टीपल वे से ले सकते हैं. ठीक है, सो दिस इज आल्सो अ वन पीरियड. सो व्हाट इट सेज इज व्हेन एन अप्रोचेस टू इंफिनिटी, व्हेन दिस पॉइंट अप्रोचेस टू इंफिनिटी, सो व्हाट वी कैन सी इज कि जैसे जैसे ये इंफिनिटी को अप्रोच करता जाएगा, माय एक्स एट एन विल अप्रोच टू एक्स ऑफ एन, बिकॉज दैट मीन्स कि आपके पास बाकी सारे सैंपल्स जीरो हैं, ये एन इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है. सो द सेम अप्रोक्सीमेशन वी हैव ऑल्सो फॉलोड इन द कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म सिनेरियो, वहाँ पे भी हमने इसी तरह फॉलो किया था. सो व्हेन द कैपिटल एन अप्रोचेस टू इन्फिनिटी, व्हाट वी कैन से इज दैट एक्स हैट एन बिकम्स इक्वल टू द एक्स ऑफ एन, ठीक हो गया जी. देन द समेशन अप्रोचेस टू द इंटीग्रल, ठीक है. देन ओमेगा नॉट विच इज एक्चुअली द चेंज दैट अप्रोचेस टू डी ऑफ ओमेगा,
And more importantly, this k omega naught, which is the discrete frequencies, they approaches to a continuous frequency now. इसीलिए यहाँ पे summation की जगह पे integral आ गया, ठीक है? Because now the omega is a continuous variable of the frequency, it's not a discrete variable, ये continuous variable है, ठीक है? So the integral is done over 2 pi. That is something which we will discuss after a while as well. So the Fourier actually devised the Fourier transform to this particular intuition, which simply says that if a period in a periodic signal is increased or it approaches to the infinity, then the periodic signal basically becomes a non-periodic signal. So by using that intuition, by using that derivation, he basically derived the Fourier transform there. So this is how we have arrived at this particular expression of the x of n from the x hat n. When n approaches to infinity, these approximations are going to be valid, and then this is my Fourier transform representation, x of n 1 over 2 pi x e j omega, e j omega and d omega, where x e j omega is the invariant function, which is also the Fourier transform. Finally, summarizing all this discussion, this is your discrete time Fourier transform pair. This is your discrete time Fourier transform pair. So this is the synthesis equation. Again, similarly, this is your synthesis equation. And this is your analysis equation. Theek ho gaya ji? So analysis, this is the discrete time Fourier transform. The notation is x e j omega. Similarly, I could write it in this way, x of n, its Fourier transform is going to be represented as x e j omega. Don't get yourself confused with the notation. I have told you guys before as well, this is simply a notation. You can use a different notation as well. Similarly, we have already seen that x of t, which is a continuous time scenario, so its Fourier transform is represented as x g of x. So these are the notations which the Oppenheim has used in the book. So exponential ke saath jab likhunga to discrete time hoga, aur jab is tarah likhunga to continuous time Fourier transform hoga. And this is your Fourier transform pair. Okay, so we will discuss this Fourier transform pair, the discrete time version, in a while. Abhi hum thode der mein isko dekhte hain, and then we will discuss all the four pairs which we have discussed. Discrete time Fourier series, continuous time Fourier series, discrete time Fourier transform and continuous time Fourier transform. Abhi hum wo sare likhenge aur zara unko bhi ek dafa discuss karenge. Now if anybody has any question till this point, the derivation, he can ask right now, otherwise I'm going to move to the next article. Okay, so moving on. Now here are a few very important questions regarding the discrete time Fourier transform, and these questions are always problematic whenever asked in the interview or in the vivas. So I have written them over here and we will try to answer them one by one. So let me write the transform pair first, and then we will try to answer these questions. So the transform pair is x of n 1 over 2 pi integral over 2 pi j omega and then x e j omega, which is the transform or spectrum, but I don't know. Okay, so this is the Fourier transform. Now two very important questions. Okay, the pehle wala question hai, is discrete time Fourier transform periodic or non-periodic? So this is the first question, okay? Is discrete time Fourier transform periodic or non-periodic?
चले मैं पहले आपसे ये पूछता हूँ, जो कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म था वो पीरियोडिक था या नॉन पीरियोडिक था? एनीवन? सर नॉन पीरियोडिक था सर, पीरियोडिक भी हो सकता है और नॉन पीरियोडिक भी हो सकता है। बेटा पहले मुझे बताएं कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म का सीटीएफटी का। सर पीरियोडिक था। अब जाके जरा पीछे अपने प्रॉब्लम्स खोलो और मुझे वहां पे कोई एक प्रॉब्लम ऐसी बता दो जहां पे तुमने फोरियर ट्रांसफॉर्म ड्रॉ किया और वो पीरियोडिक हो। सर पीरियोडिक जाके खोलो कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म नॉन पीरियोडिक होता है। ठीक है, जाके अपनी एग्जांपल्स देखें, प्रॉब्लम्स देखें, पीरियोडिसिटी हमने कभी डिस्कस में की नहीं है। कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म इज अ नॉन पीरियोडिक ट्रांसफॉर्म। नाउ व्हाट अबाउट द डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म? सो दैट डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म इज पीरियोडिक ट्रांसफॉर्म, ये हमेशा पीरियोडिक होगा। इसकी प्रॉपर्टी है जो अभी मैं थोड़ी देर बाद लिखूंगा जो कि इसको प्रूव करेगी। तो पहली डिस्टिंक्शन दोनों में क्या है कि कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म नॉन पीरियोडिक होता है, डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म इज अ पीरियोडिक ट्रांसफॉर्म। 2 पाई के बाद अपने आप को रिपीट करना शुरू करता है या पाई के बाद अपने आप को रिपीट करना शुरू करता है। ठीक है, 0 से 2 पाई तक आपके पास यूनिक फ्रीक्वेंसीज होती हैं इन डिस्क्रीट टाइम डोमेन। सो आफ्टर 2 पाई इट्स गोना रिपीट इटसेल्फ। नाउ दिस थिंग वी हैव डिस्कस्ड इन लेक्चर नंबर 2 और 3 व्हेन वी वर डिस्कसिंग द डिस्क्रीट टाइम एक्सपोनेंशियल्स। ओवर देयर वी सॉ that the, in the case of the discrete time domain, the unique frequencies are only from 0 to 2 pi. 0 से pi तक frequencies increase करती हैं और pi से 2 pi के दरमियान exponentials जो हैं उनका rate of oscillation जो है वो decrease होना शुरू करता था। So the unique frequencies in discrete time domain are only from 0 to 2 pi. So बेटा कि अब जो x e j omega which is a Fourier transform is the representation of a signal in a frequency domain. So that means that Fourier transform is also going to be periodic and it's going to be repeat itself after 2 pi. 2 pi ke baad repeat hona shuru hoga. So first important point is that the discrete time Fourier transform is a periodic transform. Then the second question which is written over here, which you have already answered, is why integration is in synthesis equation is done over length of 2 pi only. Synthesis equation mein jo integration hui hai wo 2 pi ke upar hi kyun hai? So the reason for that is कि x e j omega जो है that is periodic, ये periodic Fourier transform है, ठीक है, and it is unique only in 0 to 2 pi, so that's why integral is being done over only 2 pi. अगर तो ये बेटा non-periodic होता तो यहाँ पे 2 pi मैं integral के साथ ना लिखता, मैं पूरी summation लेता minus infinity से infinity तक, लेकिन चूंकि x e j omega repeat करना शुरू करता है transform अपने आप को after 2 pi, so the integral is done only over 2 pi. So that is the something which is being dictated or is also shown through the expression of this Fourier transform here. Last question, which is the most confusing question and which is mostly asked in the vivas at the interview, is discrete time Fourier transform x e j omega, is this a continuous signal or a discrete signal? ठीक है, question ध्यान से सुन लो. Question ये है कि x e j omega जो फोरियर ट्रांसफॉर्म है, डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म है, जब मैं इसको ड्रॉ करूंगा तो ये कॉन्टिन्यूस सिग्नल बनेगा या डिस्क्रीट सिग्नल बनेगा? नाउ कैन एनीबॉडी टेल मी, अगर कोई मुझे बता सके और उसके पीछे इंट्यूशन बता सके तो यू कैन सी इफ यू कैन फाइंड इट आउट. बताएं जी x e j omega आपके ख्याल से एक कॉन्टिन्यूस सिग्नल है या डिस्क्रीट सिग्नल है? सर डिस्क्रीट है ना? सर डिस्क्रीट सिग्नल है. ओके, ठीक है, अगर डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म है, अगर हम उसको फोरियर ट्रांसफॉर्म ड्रॉ करेंगे तो वो डिस्क्रीट, इंट्यूशन ये कहती है कि वो डिस्क्रीट होना चाहिए. लेकिन अब आप मुझे ये बताएं कि अगर डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म अगर डिस्क्रीट है, इसका मतलब आप मुझे ये कह रहे हैं कि एक्स ई जे ओमेगा जो है वो एक डिस्क्रीट फंक्शन है, तो यहाँ पे इंटीग्रल की जगह पे क्या आना चाहिए था? समेशन सर. समेशन, समेशन. यहाँ पे तो इंटीग्रल है, इंटीग्रल का बात है सर, जो कंटीन्यूअस टाइम वाला सिग्नल कंटीन्यूअस हो. तो अब डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म कंटीन्यूअस है. दिस इज द मोस्ट कॉमन मिस्टेक
जो कि आप लोग करते हो वाइवास के अंदर, जो कि हमेशा पूछी जाती है इंटरव्यूज के अंदर जब भी कोई डीएसपी या सिग्नल सिस्टम की से रिलेटेड जॉब आ जाए। ठीक है, ये सबसे कॉमन क्वेश्चन है जो कि पूछा जाता है कि जी डिस्क्रीट टाइम फॉरियर ट्रांसफॉर्म कॉन्टिन्यूस है या डिस्क्रीट है। बंदा कहता है यार डिस्क्रीट टाइम है तो डिस्क्रीट होना चाहिए, नहीं ऐसा नहीं है, ये कॉन्टिन्यूस फॉरियर ट्रांसफॉर्म है। अगर मैं इसको ड्रॉ करूंगा एंड आई एम गोना ड्रॉ एक्स ई जे ओमेगा इट्स गोइंग टू बी अ कॉन्टिन्यू, ये बेसिकली ट्रांसफॉर्म ड्रॉ हुआ, सो यू कैन सी इट्स अ कॉन्टिन्यूस फॉरियर ट्रांसफॉर्म, इसमें डिस्क्रीट कोई भी नहीं है, सिग्नल डिस्क्रीट है, ट्रांसफॉर्म उसका कॉन्टिन्यूस है। ठीक है, ये बात अब याद रखनी है, डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म कॉन्टिन्यूस होता है। ठीक है, नेचर उसकी कॉन्टिन्यूस होती है, जब आप उसको ड्रॉ करोगे तो कॉन्टिन्यूस ड्रॉ करोगे, उसको डिस्क्रीट नहीं है। इसीलिए हम एक ट्रांसफॉर्म और पढ़ते हैं जिसको हम कहते हैं डीएफटी, डीएफटी दिस इज डिस्क्रीट फोरियर ट्रांसफॉर्म। ठीक है, एक तो होता है ना जो अभी हम पढ़ रहे हैं, वी आर स्टडिंग डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म, देयर इज अनदर फोरियर ट्रांसफॉर्म व्हिच इज कॉल्ड डिस्क्रीट फोरियर ट्रांसफॉर्म व्हिच वी यूजुअली स्टडी इन डीएसपी डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग में पढ़ते हैं। दिस इज बेसिकली डिस्क्रीट फोरियर ट्रांसफॉर्म एज द नेम सजेस्ट। ठीक है, ये कौन डिस्क्रीट सिग्नल्स के लिए ही होता है, डिस्क्रीट सिग्नल्स के लिए होता है और डिस्क्रीट होता है फोरियर ट्रांसफॉर्म। Discrete time Fourier transform is a continuous Fourier transform. Now remember this thing, ये बात याद रखना, जो कि question हमेशा पूछा जाता है और हमेशा students को गलती करते हैं। So the three important things which you need to understand about a discrete time Fourier transform: first, it's a periodic Fourier transform; second, it's a continuous Fourier transform; third, decimation is done only over 2π because in discrete domain the frequencies are unique only in 0 to 2π, uske baad repetition honi chahiye. Okay, now we have a very important and intuitive question, jo bhi answer dega wo saath mujhe iski reason bhi batayega. Maine yahan pe do signals draw kiye hue, ek x1n hai aur ek x2n hai, as you can see both are discrete time signals. दो डिस्क्रीट टाइम सिग्नल्स आपके सामने ड्रॉ है। वन इज x1n एंड द अदर वन इज x2n। नीचे दो ट्रांसफॉर्म्स ड्रॉ हैं। ट्रांसफॉर्म्स का मतलब है कि डिस्क्रीट फोरियर ट्रांसफॉर्म, डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म ड्रॉ है। एक a है और एक b है। ठीक है, दो ट्रांसफॉर्म। What you guys need to tell me is, with reason is कि x1n का आपके ख्याल से इन दोनों में से कौन सा ट्रांसफॉर्म और x2n का आपके ख्याल से इन दोनों में से कौन सा ट्रांसफॉर्म होना चाहिए। So that is the question. The question is that x1n सिग्नल दिया हुआ है, x2n भी सिग्नल दिया हुआ है, ठीक है, दो ट्रांसफॉर्म दिए हुए हैं, ठीक है, a और b। You need to tell me कि a और b में से कौन सा ट्रांसफॉर्म x1n का हो सकता है। And you have to tell me the reason as well. देखें, सोचें और बताएं। सर, जी बच्चे। सर, सेकंड वाला सेकंड का होगा, क्योंकि इसमें जो मुझे लग रहा है, क्योंकि वो ये है कि इसमें जो है ना वो इवन सिमेट्री है, और यहाँ पे भी जो है ना नीचे अगर देखें तो बी वाला जो है इस पे जीरो पे कोई ना कोई वैल्यू है। सर, जो पहले वाला है ना एक्स वन एफ एन, सर इसका ये पी वाला है, और जो टू वाला है ना एक्स टू एफ एन, इसका ए वाला है। सर रीजन बताएगा। सर इसके अंदर रीजन ये हो सकती है, जो पहले वाला एक्स वन एफ एन है ना, वो देखें उसको अगर हम ऑब्जर्व करें तो वो जीरो के करीब है, वो कंसंट्रेटेड है। नो, और कोई? हाँ सर, ठीक है कि x1n का बेसिकली b है और x2n का बेसिकली a है, पर यू गाइस नीड टेल मी द रीजन व्हाई।
सर x1n जो है वो हमारे पास एक इवन फंक्शन है, तो इवन फंक्शन में सर हमारे पास dc वैल्यू 0 उसके अंदर कोई वैल्यू होती है उसकी. इट हैज नथिंग टू डू विद द इवन और ऑड फंक्शन. सर ये थ्योरी क्या है सर, तो एक के ऊपर 2π के ऊपर रिंग पर दोबारा बोले सर, जो आपने अभी कहा था सर पीरियोडिक होगा बेटा, दोनों पीरियोडिक है, ये भी पीरियोडिक है और ये भी पीरियोडिक है. क्या ये आपको रिपीट होता हुआ नजर नहीं आ रहा स्पेक्ट्रम? दोनों स्पेक्ट्रम मैंने तो पहले कह दिया कि फूरियर ट्रांसफॉर्म हमेशा पीरियोडिक होगा. सो यू कैन सी इट्स अ पीरियोडिक, दोनों पीरियोडिक है. ठीक है, ऊपर सिग्नल जो है वो नॉन पीरियोडिक है और फूरियर ट्रांसफॉर्म उसके पीरियोडिक है और कॉन्टिन्यूस भी है. मैंने डॉट तो नहीं ना, सैंपल्स तो नहीं ना ड्रॉ किए, मैंने कॉन्टिन्यूस लाइंस ड्रॉ की हुई, इट्स अ कॉन्टिन्यूस फूरियर ट्रांसफॉर्म. तो व्हाट्स द रीजन? ये बात आपने ठीक है कि x1n का बेसिकली b है और x2n का बेसिकली a है, बट व्हाट्स द रीजन? किस तरह देख के बता रहे हो? ये तो बुक में भी लिखा हुआ है भाई, रीजन क्या है, क्या इंट्यूशन है इसके पीछे? चलो मैं क्वेश्चन को डीकम्पोज करता हूँ. सर इसमें अंदर ये भी हो सकता है ना, जो फ्रिक्वेंसीज हैं मसलन वो अगर पहले वाला सिग्नल वो एक सिमिलर लाइक एक इवन फंक्शन है और उसकी जो फ्रिक्वेंसी है वो ऑड मल्टीपल है. सर ऐसा तो कुछ भी नहीं है. ऑड मल्टीपल आप फ्रिक्वेंसीज किस तरह देख के बता रहे हैं? किस सिग्नल की आप फ्रिक्वेंसीज कह रहे हैं? सर ये बी वाला. ठीक है, इसमें क्या है फ्रिक्वेंसी? चलो बताओ इसमें फ्रिक्वेंसीज लो है या हाई है ये बता दो. सर बी वाले में, हाँ बी वाले में जो स्पेक्ट्रम ड्रॉ हुआ है इसमें फ्रीक्वेंसीज लो है या हाई है? सर लो है. लो है, किस तरह पता चला लो है? सर इसका वो जो मैं कह रहा हम उसका जीरो के अराउंड सराउंडिंग देखें तो वो. अच्छा चलो मुझे ये बताओ डिस्क्रीट टाइम केस में हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी क्या होती है? सर वो 0 से 2 पाई के दरमियान उसकी वो उसके क्या कहते हैं यूनिक होते हैं उसको. हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी इन डिस्क्रीट टाइम डोमेन. व्हाट इज द हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी इन डिस्क्रीट टाइम डोमेन? सर आई थिंक हम लोग टाइम डोमेन में फ्रीक्वेंसी नहीं बता सकते. नहीं बता सकते टाइम डोमेन में फ्रीक्वेंसी नहीं बता सकते, बट आई एम आस्किंग यू गाइस के आप लोगों को ये मैंने पढ़ाया हुआ है लेक्चर 2 या 3 में जब हम एक्सपोनेंशियल डिस्कस कर रहे थे कि डिस्क्रीट टाइम डोमेन में हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी क्या होती है. जब हम एक्सपोनेंशियल्स को डिस्कस कर रहे थे, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को डिस्कस कर रहे थे, तो वहां पर मैं ये चीज डिस्कस की थी के डिस्क्रीट टाइम एक्सपोनेंशियल जो है उनमें यूनिक फ्रीक्वेंसीज होती है 0 से 2 पाई तक या साइनोसाइड में 0 से 2 पाई तक. मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी किस पे होती है? व्हाट्स द वैल्यू ऑफ ओमेगा एट व्हिच द मैक्सिमम रेट ऑफ ऑसिलेशन इज इन द एक्सपोनेंशियल और पाई? सर पाई पे. पाई पे ठीक है हजरत, पाई के ऊपर मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी या रेट ऑफ ऑसिलेशन आपका होता है. ये कुछ चीजें वो है ना जो कि चैप्टर नंबर 1 और 2 के अंदर यूज हुई है या वहां पर डिस्क्राइब की है, इसीलिए आपको हमेशा बताता रहा कि ये रिकर्सिव कोर्स है जहां पे पुराने कॉन्सेप्ट बार बार यूज होंगे. अब मेरा एक सिंपल सा क्वेश्चन है, ये देखो क्या आप पहले मुझे ये बताएं कि x1n और x2n में से आपके ख्याल में से हाई फ्रिक्वेंसी के सिग्नल में है x1n में या x2n में है? बताएं सर x1n में. इस तरह x1n में हाई फ्रीक्वेंसी है, बताएं फ्रीक्वेंसी क्या होती है? चलो ये बताओ पर साइकिल पर सेकंड. यार तुम लोग बिल्कुल पुराने सारे के सारे कॉन्सेप्ट का बेड़ा गर्क करके बैठे हो. सर इसके अंदर वो नंबर ऑफ सैंपल डिस्क्रीट टाइम में, इसके नंबर ऑफ सैंपल पर सैंपल्स भी देखते हैं कि वो कितनी रिपीटेशन हो रही है, तो वो उसकी फ्रीक्वेंसी इन केस ऑफ डिस्क्रीट टाइम होती है. तो बेटा फिर तुम x1n किस तरह बोल रहे हो? ज्यादा रिपीटेशन किसके अंदर है, ज्यादा चेंज किसके अंदर है, x1n में x2n में? X2n में. X2n में. तो फिर तुम किस तरह कह रहे हो कि x1n की फ्रीक्वेंसी हाई है? बता तुम मुझे ठीक रहे हो और आंसर तुम मुझे गलत कर रहे हो. सर वो अगर रेट ऑफ चेंज ज्यादा किस में है, x1n में x2n में है?
x2n में सर, उसके अंदर जो नंबर ऑफ सैंपल्स है वो किस में होगी, x1n में या x2n में? सर वो मैं इन केस पहले कंटीन्यूअस टाइम बता रहा था, इस डिस्क्रीट टाइम के केस में जब मैंने आपको सेकंड बताया कि वो नंबर ऑफ सैंपल्स देखते हैं जिसके अंदर रिपीटेशन ज्यादा होती है तो वो उसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है इन केस ऑफ डिस्क्रीट टाइम। ओके 2 मिनट हम बोलते हैं। प्रॉब्लम है इसके आप लोग पुरानी चीजें भूल भुला के बैठे हुए इस टाइम, और मुझे वही यूज करनी है अभी यहां पे। यार ये तुम लोगों को मैंने पता नहीं कितनी देर लगा के समझाई थी ये बात, ठीक है? अब अगर तुम याद करो, पीरियडिसिटी का टॉपिक था, डिस्क्रीट टाइम सिनेरियो था, हमने उसमें कहा था कि जीरो से पाए तक रेट ऑफ ऑस्किलेशन बढ़ता है, ये लिखा हुआ है यहाँ, और पाए से टू पाए पे रेट ऑफ ऑस्किलेशन कम होते हैं। मैक्सिमम रेट ऑफ ऑस्किलेशन आपके पास आता है वो मेगा नॉट पाए पे, जो कि ये ड्रॉ हुआ है जहां पे रेट ऑफ ऑस्किलेशन देखा हर सैंपल के बाद चेंज आ रही है, ठीक है? और ओमेगा नॉट जीरो या ओमेगा नॉट टू पाए सेम है बिल्कुल, और वहां पे रेट ऑफ ऑस्किलेशन कुछ भी नहीं है, कांस्टेंट है। तो रेट ऑफ ऑस्किलेशन बढ़ना शुरू करता है जीरो से पाए तक, और पाए से टू पाए के दरमियान रेट ऑफ ऑस्किलेशन कम होता है। मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी जो आती है वो आती है पाए के ऊपर। ये वो स्लाइड है जो कि आप लोगों को लेक्चर नंबर 3 था जहां पे हम लोगों ने ये चीजें डिस्कस की थी। अब मैं वापस आ रहा हूँ, ये देखे कंक्लूड कर रहा हूँ स्लाइड को। सिंपल, x1n और x2n, x1n में फ्रीक्वेंसीज कम, x2n में फ्रीक्वेंसीज ज्यादा होगी। किस तरह मुझे पता लगा कि इसमें रेट ऑफ ऑस्किलेशन ज्यादा, यू कैन सी के सैंपल चेंज हो रहे हैं, ठीक है? सो रेट ऑफ ऑस्किलेशन इसमें ज्यादा, तो इसका मतलब है कि इसमें फ्रीक्वेंसीज हाई हैं। सेकेंडली अब नीचे आते हैं, ये देखो जो स्पेक्ट्रम ए है ये, और सेंटर्ड है किसके ऊपर, पाए के ऊपर सेंटर्ड है। अभी थोड़ी देर पहले बताया डिस्क्रीट टाइम केस में फ्रीक्वेंसीज इंक्रीज होती है जीरो से पाए तक, और पाए से टू पाए तक डिक्रीज होती है, और मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी क्या होती है पाए। तो ये वाला जो स्पेक्ट्रम है ये सेंटर्ड है पाए पे, और ये वाला जो स्पेक्ट्रम है ये सेंटर्ड है जीरो के ऊपर, इस तरह और इस तरह, जीरो और टू पाए पे। दैट मीन्स कि ये स्पेक्ट्रम जो है ये शो करता है हाई फ्रीक्वेंसी को, क्योंकि पाए के ऊपर सेंटर्ड है जहां पे मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी होती है, और ये वाला स्पेक्ट्रम लो फ्रीक्वेंसीज को शो करता है। अगर मैं सिर्फ एक पीरियड पे ड्रॉ करूँ ना तो ये इस तरह बनता है, जीरो ऐसे पाए, और ये अगर टू पाए है तो दिस इज दिस, ये एक पीरियड मैंने ड्रॉ किया है जीरो से टू पाए, और अगर मैं इसको ड्रॉ करूँ एक पीरियड पे तो ये चीज बनती है जीरो से टू पाए पाए, ठीक है? बेटा ये लो फ्रीक्वेंसीज को रिप्रेजेंट कर रहा है स्पेक्ट्रम, जो स्पेक्ट्रम लो फ्रीक्वेंसीज को रिप्रेजेंट कर रहा है वो इस सिग्नल का है क्योंकि इसमें रेट ऑफ ऑस्किलेशन कम है, और जो स्पेक्ट्रम हाई फ्रीक्वेंसीज को रिप्रेजेंट कर रहा है ये स्पेक्ट्रम पाए के ऊपर है, तो मतलब इसमें हाई फ्रीक्वेंसीज है, ये इसका हो सकता है x2n का क्योंकि इसमें ऑस्किलेशन रेट ऑफ ऑस्किलेशन ज्यादा, दैट इज द इंट्यूशन। बाकी ये दोनों पीरियोडिक है, आप देख सकते हो ये स्पेक्ट्रम जो है ये वाला स्पेक्ट्रम ये इस तरीके से रिपीट हो रहा है, इसके बाद भी आएगा इसी तरीके से, ये स्पेक्ट्रम भी रिपीट हो रहे हैं। सेकेंडली ये कॉन्टिन्यूस है, सो तीनों चीजें जो इनके ऊपर उसी तरीके से फिट होती है। तो x1n का स्पेक्ट्रम b है, x2n का स्पेक्ट्रम a है, बुक के अंदर मजीद डिस्क्रिप्शन दी हुई है। ओके नाउ वी आर गोइंग टू सॉल्व फ्यू प्रॉब्लम्स ताकि हम लोग थोड़ा सा फोरियर ट्रांसफॉर्म निकालना वगैरह सीख लें, प्रॉब्लम सॉल्व करना क्या होता है। Okay guys, so the first question is find and plot the Fourier transform of discrete time rectangular pulse. X of n आपके पास given है, इसकी expression आपके पास equation given है, इसको draw कर लेते हैं सबसे पहले, and then we are going to try to find out the Fourier transform. Okay, n x of n, so the value is 1, ठीक है? 1 है n1 माइनस n1 से लेके n1 तक सैंपल वैल्यूज क्या है 1 है, और उसके बाद सैंपल वैल्यूज क्या है 0 है, सो दिस इज अ रेक्टेंगुलर पल्स। क्या बाकी सारी वैल्यूज क्या हैं आपके पास, ये मैंने ड्रॉ कर लिया, ठीक है?
तो रेक्टेंगुलर पल्स कॉन्टिन्यूस टाइम रेक्टेंगुलर पल्स किस तरह की होती है, इस तरह की होती है, ठीक है। दिस इज द कॉन्टिन्यूस टाइम रेक्टेंगुलर पल्स टी एक्स टी, जो कि किसी पर्टिकुलर टाइम में मान रही है, कोई भी एम्पलीट्यूड होगा और किसी हो रहे। सो व्हाट द क्वेश्चन इज, फाइंड एंड प्लॉट द फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ डिस्क्रीट टाइम रेक्टेंगुलर पल्स। ये रेक्टेंगुलर पल्स आपके सामने ड्रॉ कर दी, ये इसका एक्सप्रेशन गिवन है, फोरियर ट्रांसफॉर्म में इसका कंप्यूट कर। तो सबसे पहले मैं एक्सप्रेशन लिख देता हूँ और उसके बाद आप लोग खुद निकालना उसको शुरू करें। सो एक्स ई जे ओमेगा ये नोटेशन है, दिस इज चलें जी सॉल्व करना शुरू करें। यहाँ से आगे ट्राई करेंगे जी तमाम लोग, शाबाश, सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ये मैंने एक दफा पहले भी सॉल्व करवाया है फोरियर सीरीज के अंदर इसी तरह की चीज। आप भाई इसे अगले स्टेप में क्या करेंगे, और अंदर क्या लिखूं, अब xn की जगह पे क्या लिखूं, सर 1 आ जाएगा, 1 आ जाएगा और बाकी सारी टर्म ऐसे ही साथ आ जाएगी, ठीक है। ठीक हो गया, रोल नंबर बोलो। 30 30 30। यस सर, ओके। आगे चले जी, उसके बाद चेंज ऑफ वेरिएबल करें इसके अंदर। तो सपोज कर ले, लेट m इज इक्वल टू n प्लस n 1, ये सब्स्टिट्यूशन करें, यहाँ पे लिमिट चेंज करें, अंदर सब्स्टिट्यूट करें और फिर मुझे बताएं क्या आता है। सर 0 से लेकर 2 m इज इक्वल टू 0 से लेकर 2 n 1 तक होगी इसकी लिमिट, और उसके बाद फाइनाइट सम फार्मूला लगा लेंगे, ठीक है। 0 से लेकर 2 n 1 तक इसकी लिमिट होगी, जब व्हेन यू सब्स्टिट्यूट दिस थिंग, सो व्हेन n इज इक्वल टू माइनस n 1 योर m इज इक्वल टू 0, एंड व्हेन n इज इक्वल टू पॉजिटिव n 1 देन योर m कम्स आउट टू बी 2 n 1। सो द चेंज ऑफ लिमिट इज बाय e रेज़ टू पावर माइनस j ओमेगा, एन की जगह पे आपने इसको सब्स्टिट्यूट किया, सो एम माइनस एन वन आ गया, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में समेशन जो है विद रिस्पेक्ट टू एम है, तो मैं जो कॉन्स्टेंट है मैं उसको बाहर निकालता हूँ, जे ओमेगा एन वन को मैंने बाहर निकाला और उसके बाद मेरे पास अंतर टर्म आ गई 0 टू एन वन आ गया, और उसके साथ मेरे पास जो टर्म बच गई वो है ई माइनस जे ओमेगा एम। अब जिस बच्चे ने कहा था इनफिनिट सम फार्मूला लगाएंगे, वो फार्मूला लगा के बताए क्या आता है। आगे चले, हाँ भाई जिसने मुझे लिमिट्स पाई है, जिसने कहा इनफिनिट सम फार्मूला लगेगा, वो फार्मूला लगा के बताए क्या आंसर आता है। सर अभी फुल जो है ना वो साल नहीं किया था, लेकिन इसमें जो है ना वो एम को बाय कर लेंगे, वो अल्फा एम बनाएंगे। चलो मैं बना देता हूँ, आगे आगे बताओ। इसमें सर वो फॉर्मूला लगाएंगे, उसमें जो है ना जहाँ पे वन होगा वहाँ पे फॉर्मूला बताओ कौन सा लगाना है। सर फाइनाइट
मुझे ये बताओ इसका आंसर क्या आता है, ये फार्मूला लगना है इसमें n goes from 0 to n a of n, ये बताओ ये फार्मूला किसके इक्वल आता है? सर ये फार्मूला आता है ना हमारे पास है जो होगा a is equal to 1 पे n होगा और a not 1 पे इक्वल आता है। सिंपल मुझे ये बताओ ये किसकी इक्वल आती है ये एक्सप्रेशन जो मैंने ऊपर लिखी है? सर ये सर मुझे वैसे सिंपल जो जो है ना वो फाइनाइट सम फार्मूला याद है बेटा, इसका बता ना जो मैं पूछ रहा हूँ उसका बता ना। सर इसका जो है ना वो a is equal to 1 पे होगा हमारे पास। और मेरी जान a is equal to 1 किधर से आ गया? मैं तेरे से पूछ रहा हूँ कि किसके इक्वल आएगा ये समेशन, नजर नहीं आ रही है n is equal to n to n जा रहा है और a to power n, ये किसके इक्वल आता है? सर यहाँ पे वो फाइनाइट सम फार्मूला लग रहा था ना, वहाँ पे a की जगह अल्फा था और पावर n थी। मेरे चांद मेरी जान, मैं तेरे को सीधा जो सवाल पूछ रहे हैं, तू पता नहीं केड़ी हीर रांझे की स्टोरी शुरू कर रहे थे चंदा। मैं ये पूछ रहा हूँ कि ये इक्वल टू ये ए, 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 नजर आ रहे हैं पहले दस ए, नजर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? आ रहे हैं ना ये yes, चल मैं उधर ले टर्म लिख देना तू थे दस देखिए नीचे क्या आता है बोलो। सर नीचे आएगा 1 माइनस n बाज़ुकात बाज़ुकात जो है ना, मेरा मतलब 5 मिनट की बहस हम हीर रांझा खेलते रहे एक दूसरे के साथ जिसका सिंपल सा जवाब था सर मुझे याद नहीं है। ठीक है यहां सर वो दूसरा फार्मूला मुझे याद था, इसमें वो वेरिएबल चेंज हुआ तो कंफ्यूज हो गया। मानना तो ऐसी है ही ना, मुझे मान गए तो कितना पता लगेगा कि ऐसी बात करता है, मानना तो ऐसी नहीं किसी दिन। चल बेटा लिखवा, चल फार्मूला मैंने लिख दिया, चल अब आगे चला है। चल बोल ये फार्मूला लिखा हुआ है ना, अब लगा वो जो ए को पुट कर रहा था, मुझे बता क्या एक्सप्रेशन आती है, जल्दी बोल। सर इसमें सर आंसर बोल सर, नहीं उसी को बोलने दो, उसी को बोलने दो जो बोल रहा है। बेटा ए की क्या वैल्यू है सर? किसकी ए की क्या वैल्यू है सर? यहाँ पे ए की वैल्यू है ना वो e की एक्सपोनेंशियल माइनस जी, एक्सपोनेंशियल क्या जी ओमेगा, e की पावर माइनस जी ओमेगा। हाँ ठीक है, तो यहाँ पे ए एन प्लस वन आना है, तो अब क्या लिखूं यहाँ पे, वन माइनस क्या लिखूं, एक्सपोनेंशियल माइनस जी ओमेगा लिखेंगे। ठीक है, और इसकी जो है ना पावर वो हो जाएगी 2n 1+1। चल रहा है, फंस के चल रहा है, लेकिन चल रहा है। और बटे में 1 माइनस जो अल्फा है ना, वहां पे हमारे पास एक्सपोनेंशियल माइनस जी ओमेगा होगा। ठीक हो गया बॉय, रोल नंबर बोल सर 147। क्या नाम है लड़के तुम्हारा? हावर सर। हावर सर ठीक हो गया जी। ओके आगे आप लोगों को सॉल्व करना आता है मोस्टली, अगर नहीं आता तो इसका मतलब आप लोगों ने लेक्चर तैयार नहीं किए पिछले। ठीक है, आप कॉमन लेते हैं, कॉमन लेने के बाद उसके बाद ये टर्म्स कुछ कैंसिल आउट होती हैं और वो फाइनल एक्सप्रेशन आता है। अगर किसी के पास फाइनल एक्सप्रेशन लिखा हुआ तो वो बता दे, फिर मैं उसे बाकी स्टेप्स भी पूछ लूँ। हाँ भाई किसी के पास फाइनल एक्सप्रेशन लिखा हुआ है तो वो बता दे। अच्छा नहीं लिखा हुआ तो चलो चलाओ यहाँ से, फिर आगे कोई सॉल्व करवाए भाई यहाँ से आगे। हाँ भाई यहाँ से आगे कोई सॉल्व करवाएगा। तो इसमें पहले कॉमन लेना है जी बेटा, बताएं क्या कॉमन लेना है? ये एक्सपोनेंशियल वाली जो वैल्यू है कॉमन लेना है। ऊपर से क्या चीज कॉमन लो बोले? एक्सपोनेंशियल माइनस जे ओमेगा 2n+1 का हाफ कॉमन लेते हैं। ठीक है, पूरा कॉमन ही लेना, हाफ कॉमन ले लें आप।
ठीक हो गया। अगर मैं हाफ कॉमन लेता हूँ तो अंदर क्या आएगा बताएं, वन की जगह पे क्या आएगा सर, इसकी जगह प्लस वाली टर्म आ जाएगी सर, प्लस वाली टर्म आ जाएगी और उधर उसकी हाफ जगह प्लस वाली टर्म आ जाएगी, ठीक है। और आगे नेगेटिव वाली टर्म आ जाएगी, नेगेटिव वाली आ जाएगी, नीचे से क्या है? नीचे से बताएं क्या चीज कॉमन हूँ बोले सर, नीचे से ये एक्सपोनेंशियल ये वाली टर्म जो है हाफ में, ठीक है। और आगे चलाएं, आगे बोले सर, अब ये कोस साइन वाली टर्म के इक्वल आ जाएगी, क्या करना है? ठहरो एक मिनट, एक मिनट ठहरो, इसको मैं जरा ओपन करके लिखता हूँ। ई जे ओमेगा एन वन आ गया, उसके साथ जो दूसरी टर्म है वो भी मेरे पास ई माइनस जे ओमेगा एन वन है, और जो उसके साथ वाली टर्म है दैट इज ई माइनस जे ओमेगा बाई टू, नीचे भी जो टर्म है दैट इज ई माइनस जे ओमेगा बाई टू। सो व्हाट वी कैन सी इज ऑल दीज टर्म्स विल कैंसिल आउट, सिर्फ ये जो अंदर वाली टर्म है ये बचती है मेरे पास। हाँ भाई लड़के जो बात कर रहा है वही करता रहेगा, बताओ इसको कितना लिख सकता हूँ, क्या करूँ उसको सर? इसमें अब सर ये साइन वाली टर्म के इक्वल आती है ना, वो जो साइन साइन की वजह क्या आता है, साइन क्या ऊपर क्या आएगा, साइन बोले साइन ओमेगा इंटू एन वन प्लस वन बाई टू, यस और डिवाइडेड बाय साइन ओमेगा टू ओमेगा ओवर टू, ये आ गया। बेसिकली हमने यहाँ पे टू जे ओवर टू जे से मल्टीप्लाई और डिवाइड किया, ठीक है, तो तब साइन बनता है, रिमेम्बर लिखते हैं उसके बाद ही। सर रोल नंबर लिखवा लूँ, 202. निकाला अभी किसका हमने निकाला, डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म x e raised to power j of omega, this is equal to sin omega n1 plus 1 by 2 over sin omega over 2. So guys, this is the answer. Okay, this is the Fourier transform of discrete time. Discrete time rectangular pulse, ये discrete time rectangular pulse का Fourier transform। This is the Fourier transform of discrete time rectangular pulse, जो कि हमने expression यहाँ पे लिखा है। Okay, so the question is not yet completed. The question is find and plot. Plot रहता है अभी भी, plot करते हैं। अच्छा, प्लॉट करने के लिए आई विल आई नीड टू गिव यू सम वैल्यू ऑफ द एन वन, ठीक है। सो लेट्स अज्यूम दैट द वैल्यू ऑफ एन वन इज इक्वल टू टू, क्योंकि यहाँ पे है भी 0, 1, 2, ठीक है। सो एन वन की वैल्यू मैं यहाँ पे 2 जो है वो अज्यूम कर रहा हूँ। सो पीरियड क्या होगा, व्हाट्स द पीरियड इफ द वैल्यू ऑफ एन वन इज 2, कैपिटल एन किसके इक्वल आएगा, एनी वन? हाँ भाई, कैपिटल एन किसके इक्वल है? फोर के। दोबारा देखो, टू पाई, दोबारा देख,
एन बेसिकली टोटल नंबर ऑफ सैंपल्स है, कितने सैंपल्स है यहां पे सर? 5 के, 5 रोल नंबर बोलो बच्चे। 85 बेसिकली कैपिटल एन 5 के इक्वल है। अगर एन 12 लोगे तो बेटा ये 2 पे आ गया, ये -2 पे आ गया, टोटल 5 तो सैंपल जो ड्रा होगा। एनीवेज वापस आता हूं और वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करता हूं इसके अंदर, ठीक है? सो सब्स्टिट्यूटिंग वैल्यू एन 1 इज 2 सो दिस विल बी 5 omega by 2 and then this sine omega by 2 so this will be equal to 50 sine अच्छा प्रैक्टिकली मुझे यहाँ पे n की वैल्यू नहीं पूछनी चाहिए थी, उसकी रीजन ये है कि n जो होता है वो पीरियड होता है और ये नॉन पीरियोडिक सिग्नल है, ठीक है? मैंने पूछ तो दिया आपसे लेकिन दिस इज नॉट जस्टिफाइबल। वाई? बिकॉज यहाँ पे बेसिकली n पीरियड को रिप्रेजेंट करता है ना, ये बेटा नॉन पीरियोडिक सिग्नल है, पीरियड नहीं है। सो अच्छा ये आ गया आपके पास सिग्नल, दिस इज योर ट्रांसफॉर्म व्हिच आई नीड टू ड्रॉ। सच में एक बात सुनिए सर, सर जो आपने डिस्क्रीट टाइम सिग्नल ड्रॉ किया था इसका सर, सच में आपने नंबर ऑफ सैंपल्स लिए थे सर, वो आपको कैसे पता था मैंने 5 के लेने हैं? गिवन तो नहीं है। दोबारा पूछे प्लीज सर, जो आपने सिग्नल ड्रॉ किया ऊपर सर डिस्क्रीट टाइम का, ठीक है बेटा क्वेश्चन सर वो सर बता पूछो सर, हमें पता कैसे लगा सर नंबर ऑफ सैंपल 5 ड्रॉ करने, 5 आपने 5 ड्रॉ किए सर? ओके देखो बस जेनेरिक मैंने ड्रॉ किया था, ये अभी -2 और 2 को थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, तुम ये लो ज्यादा ड्रॉ कर लो। मैं अभी भी क्वेश्चन वही रहता है -n1 से n1 तक, हमने n1 और -n1 और n1 की वैल्यूज नहीं दी हुई, ठीक है? हमने जेनेरिक उसको सॉल्व किया सारा के सारा। जब मैं ये कहता हूं ना कि n1 की वैल्यू 2 है, जब मैं ये कहता हूँ n1 की वैल्यू 2 है, तो इसका मतलब है कि मेरे पास यहाँ पे 1 और 2 0 1 2, क्योंकि n1 की वैल्यू जब मैं 2 कहता हूँ तो इसका मतलब है मेरे पास सिग्नल फिर ये है -1 -2 और बाकी सारे सैंपल 0 हैं। हमने जेनेरिक ड्रॉ करना था, वो तो लकीली हमारे पास सैंपल उतने आ गए थे ना, ठीक है? जेनेरिक ड्रॉ किया जिसमें मैंने अब यहाँ पे जेनेरिक ड्रॉ कर दिया, n1 की कुछ भी वैल्यू हो सकती है, -n1 की भी कुछ वैल्यू हो सकती है, सैंपल बीच में कुछ भी हो सकते हैं। इसी तरीके से अगर मैं ये कह देता कि अब आप n1 की वैल्यू अज्यूम कर लें 1, तो फिर इसका मतलब है कि जो आपके पास सिग्नल मौजूद है ना वो बेसिकली ये है 0 1 -1, दैट्स इट, बाकी सारे सैंपल 0 हैं। तो हमने जेनेरिक एक्सप्रेशन n1 -n1 के साथ ड्रॉ की और एंड पे हम n1 की जगह पे जो भी अभी मैंने कहा कि लेट्स अज्यूम दैट वैल्यू ऑफ n1 इज 2 फॉर द सेक ऑफ ड्राइंग, ये सब्स्टिट्यूट करें तो ये एक्सप्रेशन बन जाती है। और अगर इसके अगेंस्ट अगर आपने वो सिग्नल ड्रॉ करना है तो आपका सिग्नल एग्जैक्टली ये बनता है, ठीक है? 0 1 2 -1 -2 बाकी सारे 0 हैं। तो वो बाय चांस हमारे पास इस तरह का सिनेरियो आ गया कि जहां पे ड्रॉ ही उस तरह वो हुआ था। नाउ ये पॉइंट समझ आ गई जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ? यस सर। ठीक है, ये बेटा जेनेरिक है, यहाँ पे n1 की कुछ भी वैल्यू आ सकती है, आपने यहाँ पे काउंट नहीं करने, वो तो मैंने वैसे ही ड्रॉ इस तरह का कर दिया कि उसमें ऑलरेडी सेट होती थी। तो उसके बाद जब मैं कहूंगा कि n1 की वैल्यू 3 के लिए ड्रॉ करो तो अलग से ड्रॉ कर लेना, ठीक है? सो दिस इज अ जेनेरिक एक्सप्रेशन, इसमें कुछ भी वैल्यू आ सकती है। नाउ गाइस लिसन वेरी केयरफुली, दिस इज दी, ये बात मैंने पहले भी की है इसी जगह पे, दिस इज दी डिस्क्रीट टाइम काउंटर पार्ट ऑफ कॉन्टिन्यूस टाइम सिंक फंक्शन। ये एक्सप्रेशन गिवन है, दिस इज द डिस्क्रीट टाइम वर्जन ऑफ कॉन्टिन्यूस टाइम सिंक फंक्शन। सिंक फंक्शन आप लोगों को अगर याद हो कॉन्टिन्यूस टाइम केस का, तो कॉन्टिन्यूस टाइम केस का बेटा की सिंक फंक्शन कुछ इस तरह की थी, ऐसा ठीक हो गया? तो दिस इज द कॉन्टिन्यूस टाइम सिंक फंक्शन, दिस इज अ डिस्क्रीट टाइम वर्जन ऑफ कॉन्टिन्यूस टाइम सिंक फंक्शन। अब मैं ड्रॉ कर रहा हूँ सिंक फंक्शन, ये जो ये जो चीज ये जो एक्सप्रेशन है, आई एम गोइंग टू ड्रॉ दिस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन, दिस इज
ओमेगा माइनस पाई it will come out something like this. आपके बुक्स में से देखिएगा ये है डिस्क्रीट टाइम वर्जन. अच्छा अब इसमें इंपॉर्टेंट चीजें क्या है समझने वाली वो ये है कि आप ये देखो कि ये इसका माइनस पाए से पाए के बाद रेपिटेशन आना शुरू हो गया. हमने क्या कहा था डिस्क्रीट टाइम फूरियर ट्रांसफॉर्म क्या है पीरियोडिक होता है. ठीक है क्या है पीरियोडिक होता है. सो व्हाट यू कैन से इज फ्रॉम माइनस पाए से पाए या जीरो से टू पाए आपकी मर्जी है या माइनस पाए से पाए ले लें या जीरो से टू पाए ले लें. बट यू कैन सी इज उसके बाद सिग्नल रिपीट होना शुरू हो रहा है. फॉर एग्जाम्पल ये जो ये डिस्क्रीट टाइम वर्जन है थिंक का ये जो मैंने ड्रॉ किया ये वाला पार्ट ये पार्ट जो है ये रिपीट हो रहा है उसके बाद. क्यों क्योंकि डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म पीरियोडिक होता है माइनस पाई से पाई के बाद रिपीट होता है या जीरो से टू पाई के बाद रिपीट होता है. अगर मैं जीरो से टू पाई का रीजन ले लूं तो बेटा ये सिग्नल है ये वाला ये जीरो से टू पाई ये. सो व्हाट यू कैन सी इज इसके बाद यही चीज रिपीट होना शुरू हो जाएगी. अगर जीरो से टू पाई लेना चाहते हैं उसके बाद यही चीज रिपीट होगी इसी तरीके से ये ऊपर जाएगा और ये ऐसे. सो पहली अब ये देखो पीरियोडिक है कॉन्टिन्यूअस है और ये ट्रांसफॉर्म कॉन्टिन्यूअस है डिस्क्रीट नहीं है. ठीक है सिग्नल डिस्क्रीट था सिग्नल डिस्क्रीट था लेकिन जो उसका ट्रांसफॉर्म आया वो कॉन्टिन्यूअस है. ये ओमेगा हमने बेसिकली ये चीज ड्रॉ की. जब आप इसको ड्रॉ करते हो स्टार्ट सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यूज ऑफ ओमेगा उसी तरीके से ओमेगा की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते जाओ उसको ड्रॉ करो. सो दिस इज द फॉर्म व्हिच यू आर गोइंग टू गेट. सो दिस इज अ डिस्क्रीट टाइम काउंटर पार्ट ऑफ कॉन्टिन्यूस टाइम सिंक फंक्शन. कॉन्टिन्यूस टाइम सिंक फंक्शन किस तरह का होता है ये मैंने ड्रॉ किया व्हिच इज गोना बी लाइक दिस इसी तरह चलता जाएगा. लेकिन जो उसका डिस्क्रीट टाइम वर्जन है वो भी सिंक की फॉर्म है लेकिन वो इस तरीके से रेपिटेशन आना शुरू हो जाती है उसके अंदर. ठीक होगी बात. ओके सर. ओके तो दिस इज दी इसको हम कहते हैं पीरियोडिक सिंक कहते हैं. पीरियोडिक सिंक है यू कैन सी के ये रिपीट हो रहा है एक पर्टिकुलर टाइम के बाद. सो देखो यहाँ पे जो फंक्शन है वो आपके पास रेक्टेंगुलर पल्स है डिस्क्रीट टाइम की. जब कॉन्टिन्यूस टाइम रेक्टेंगुलर पल्स आती थी तो उसका फोरियर ट्रांसफॉर्म आता था ये. जब डिस्क्रीट टाइम रेक्टेंगुलर पल्स आएगी तो उसका भी फोरियर ट्रांसफॉर्म सिंक आता है लेकिन वो डिस्क्रीट टाइम वर्जन सिंक आता है और उसके अंदर पीरियोडिसिटी इस तरीके से रिपीट होना शुरू होती है. ओके सो ये आपके पास एग्जांपल 5.3 है बुक के अंदर जो हमने डिस्कस किए. अब हम आगे चलते हैं. सो ये आपके पास बच्चे जो चीज मैंने ड्रॉ की थी वही उसने यहाँ पे दोबारा कंपैरिजन के लिए आपके सामने ड्रॉ की है. सो ये आप लोग ऑलरेडी चैप्टर नंबर 4 के अंदर देख के आ चुके हो. योर सिग्नल इज अ सिंक फंक्शन. अगर ये टाइम डोमेन है अगर आपका सिग्नल जो है वो सिंक फंक्शन है तो उसका जो फोरियर ट्रांसफॉर्म कौन सा वाला कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म. कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म जो है उसका वो इस तरीके से एक रेक्टेंगुलर पल्स बनती है. ये आप प्रूफ आपने किया हुआ है. एंड दिस इज द एग्जांपल व्हिच वी हैव जस्ट डन राइट नाउ. अगर डिस्क्रीट टाइम सिग्नल है और वो रेक्टेंगुलर पल्स की तरह है तो बेटा जो उसका फोरियर ट्रांसफॉर्म जो डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म बनता है
which is represented by xc omega, वो इस तरह का है, yeah, वो भी एक sync की function की तरह की है, वो repeat करता है अपने को minus pi से pi तक, वो periodic है, which means minus pi से pi या 0 से 2 pi, आपकी मर्जी है आपने कहाँ से कहाँ लेना है, या minus pi से pi ले लें, या आप 0 से 2 pi ले लें, उसके बाद वो अपने आप को repeat करना शुरू करता है. ये उसने साइड बाय साइड दोनों रखे हैं ताकि आप लोग कंपेयर कर सको, ठीक है, सिंक फंक्शंस को भी. और ये एग्जांपल के अंदर 0 के ऊपर इसका एवरेज 5 कैसे आया सर? 0 के ऊपर 5 इसका कैसे आया? उसके अंदर जरा पुट करें पीछे वाले फार्मूले, तो इसका 5 क्यों नहीं आया? इसने ये लिमिट, ये एक्सप्रेशन है साइन 0 ओवर 0 लिमिट w अप्रोच टू 0, जब w 0 को अप्रोच कर रहा, सो दिस इज बेसिकली equal to 1, mathematical expression है जो कि use होती है. हमारे वहाँ पे 5 लिखा हुआ था साथ, इस वजह से यहाँ पे 5 आता है. ये limit वाली expression, mathematical expression जो है, इसको जाके देख लेना, और book के अंदर इसका solution है जहाँ पे 5 लिखा हुआ है. Actually, ये जब मैं इसको solve करता हूँ, when I'm going to solve this expression for omega approaching to 0, then I'm going to get 5, जो कि मैंने यहाँ पे draw किया. Omega 0 पे इसका amplitude 5. Anyways, ये फिगर 5.6 और फिगर 4.9, ये दोनों प्रॉब्लम्स आप लोगों को सॉल्व करवा चुका हूँ. ड्रॉ करने का तरीका सिंक हम ऑलरेडी सीख चुके हैं, ये आप लोगों ने जाके बुक में से इसका सॉल्यूशन गिवन है, इसको देख लेना. और ड्रॉ द इम्पोर्टेंट पॉइंट इज कि आप लोगों को ड्रॉ करना आना चाहिए किस तरीके से, और आप लोगों को डिफ्रेंशिएट करना आना चाहिए कि सिग्नल डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म होगा या कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म होगा. मसलन मैं आपके सामने इसी बात को बढ़ाते हुए छोटी सी एग्जांपल, ओके, तो अब हम यहाँ पे एक एग्जांपल आपके साथ डिस्कस करते हैं और आपसे पूछते हैं. मैं आपको दो फोरियर ट्रांसफॉर्म दे रहा हूँ, सपोज ओके भाई, ये है ए, ये है बी. क्वेश्चन इज इन दो ट्रांसफॉर्म्स में से आपके ख्याल से कौन सा ट्रांसफॉर्म कॉन्टिन्यूस टाइम सिग्नल का है? सर बोलो सर, ए क्योंकि उसमें क्यों वजह बताएं, पीरियोडिक नहीं है सर, उसी को बोलने थे जो पहले बोल रहा है. जी बेटा बोलिए. रेपिटेशन नहीं आ रही सर, ए में रेपिटेशन नहीं आ रही. ए में रेपिटेशन नहीं आ रही, इस वजह से ये कॉन्टिन्यूस टाइम सिग्नल का फोरियर ट्रांसफॉर्म है. ये पीरियोडिक है, इसका मतलब है ये डिस्क्रीट टाइम सिग्नल का फोरियर ट्रांसफॉर्म आएगा. अब इतने सारे लोग बीच में बोले हैं तो मैं किसी का रोल नंबर भी नहीं लिख रहा. आगे चलते हैं. Okay, the question is written in front of you. Prove that Fourier transform of discrete time impulse is one and vice versa. ठीक है, दोनों प्रूव करने हैं. पहले प्रूव करना है कि इम्पल्स का डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म वन है, और उसके बाद जो भी फोरियर ट्रांसफॉर्म आएगा वो प्रूव करना है कि वो इम्पल्स आती है. चले जी, ये देखते हैं. आसान सा सवाल है, सॉल्व बहुत करोगे और जल्दी से मुझे आंसर बताओगे. Discrete time impulse of n, तो definition बताएगा जी, impulse n की क्या definition होती है? Zero पे depend होती है ना जी. बोलो, impulse of n is equal to what? जी बेटा बोले. Sir one. Impulse of n is equal to 1 when
when n is equal to what? At zero. Zero. और zero कब होती है? Otherwise when n is not equal to zero. ठीक है या otherwise? ठीक हो गया. Roll number बोलो. Sir, 12. 12 आ गया. तो ये impulse of n की definition है. Impulse of n is equal to 1 when n is equal to 0. Impulse of n is equal to 0 when n is not equal to 0 otherwise. ठीक है. So question is prove that Fourier transform of discrete time impulse जो भी यहाँ पे given है is 1 and vice versa. तो हम पहले Fourier transform इसका निकालते हैं. Fourier transform का expression बेटर ही x e k omega. Fourier transform निकालना है आपने. N goes from minus infinity to infinity. X of n e raised to power minus j omega n. सॉल्व करेंगे और मुझे बताएंगे तो बच्चा सॉल्व करवाएगा और नंबर लेगा. करें सॉल्व करें. x of n जो है वो बेसिकली इंपल्स है. सर वन आएगा. सर सॉल्व करो बेटा. सर ये जीरो पे डिफाइन है ना सर. जीरो के ऊपर वन है. और आराम से एक x of n की जगह पे इंपल्स ऑफ n लिख रहा हूँ. अब यहाँ से आगे चलना शुरू करो. चलो आगे बताओ सर. क्योंकि ये जीरो पे डिफाइन है तो सर e की पावर माइनस जी ओमेगा जीरो लगाएंगे तो वो वन आएगा सर. बाकी ये खत्म हो जाएगा सर. कहाँ पे जीरो इस e माइनस जी ओमेगा n में किस जगह पे जीरो आएगा? जीरो आएगा सर. बाकी जो उससे पहले टर्म है वो वन हो जाएगा सर. बेटा किस जगह पे जीरो सब्स्टिट्यूट करूँ? ओमेगा पे n पे j पे. सर n की जगह पे j जीरो पुट करेंगे. बिल्कुल ठीक है. j ओमेगा जीरो. आगे चलो आगे बताओ. सर ये e माइनस जी ओमेगा जीरो वन हो जाएगा सर. ठीक हो गया. एक मिनट. आगे और ये ऑटोमेटिकली वन आता है क्योंकि ये सिर्फ के ऊपर वन होता है सर. बाकी सब पे जीरो होता है तो ये समीशन इसकी वन हो जाएगी सर. समीशन इसकी वन हो जाएगी. बिल्कुल ठीक है. क्योंकि ये सिर्फ n इक्वल टू जीरो पे डिफाइन होती है तो इसका आंसर जो है टोटल वन आएगा. 87 सर. 87 ओके. सो क्वेश्चन द प्रूव दैट फॉर ट्रांसफॉर्म ऑफ डिस्क्रीट टाइम इंपल्स इज 1. सो डिस्क्रीट टाइम इंपल्स ये फॉर्म हमारे दोस्त ने हमें निकलवाया और वो 1 आ गया. एंड द सेकंड पार्ट इज एंड वाइस वर्सा. अब आपके पास गिवन है फोरियर ट्रांसफॉर्म x e k ओमेगा इज गिवन. x e k ओमेगा इज 1. सो द क्वेश्चन इज नाउ फाइंड आउट x of n. Yeah. अब हमने उल्टा चलना है. x of n find out करना है. So let me write the expression and then you guys are gonna solve it. So okay. अब मैं यहाँ पे एक छोटी सी change या छोटी सी एक चीज introduce करवा रहा हूँ और उसको फिर समझाता भी हूँ कि उसकी reason क्या है. So x of n निकाला जा सकता है किस तरीके से? ठीक है. उसकी expression ये है 1 over 2 pi integral आएगा over 2 pi x e j of omega e raised to power j omega n e of omega. ये बेटा भी expression है जो के Fourier transform पे के अंदर आता है. What I want you guys to do is के solve this particular expression. Let me. मैं x हैड n आपसे सॉल्व करवाना चाह रहा हूँ जान पूछ के. इट इज 1 ओवर 2 पाई और जो लिमिट्स है मैं चाहता हूँ आप सॉल्व करें माइनस w से w तक. ठीक है. फिर मैं ये अभी इंट्यूशन इसकी बताऊंगा कि ऐसा मैं क्यों करवा रहा हूँ आपसे. चले नहीं शाम सॉल्व करें. x e j ओमेगा किसके इक्वल है? 1 के इक्वल है जो कि अभी हम दूसरा पार्ट कर रहे हैं. तो x e j ओमेगा की जगह पे 1 सब्स्टिट्यूट कर दें
और बाकी एक्सप्रेशन सॉल्व करके मुझे लिखवाना शुरू करें और आंसर बताएं क्या आता है। शाबाश करें सर। मैं जी बेटा बताएं। स्टेप्स बताना शुरू करें। यहाँ से आगे बताएं। सर इंटीग्रल लेंगे। बताएं बेटा जी इंटीग्रल बताएं क्या आएगा। ई जे ओमेगा 2 बाय ई जे ओमेगा डिवाइडेड बाय ई जे ओमेगा। इसका इंटीग्रल क्या आएगा। दोबारा पूछ रहा हूँ बच्ची से। ई जे ओमेगा एन डी ऑफ ओमेगा इंटीग्रल मुझे बताओ इसका आंसर क्या आएगा। ई जे ओमेगा एन डिवाइडेड बाई ई जे एन क्योंकि डी ओमेगा है। बेटा आप नीचे ई जे एन क्यों बोल रही हो। सिर्फ जे एन बोलो ना। यहाँ पे आ गया जे एन। यहाँ पे आ गया एन माइनस डब्ल्यू से डब्ल्यू। आगे चलो आगे चलो सर। अब आएगा वन बाय टू पाई जे एन ठीक है। ई जे ओमेगा डब्ल्यू। हाँ जी लिमिट्स कहाँ किसमें सब्स्टिट्यूट होंगी डब्ल्यू में या एन में। सर डब्ल्यू में होगी। डब्ल्यू में होगी बेटा। आप बोलोगे ई जे कैपिटल डब्ल्यू एन माइनस ई माइनस जे डब्ल्यू। आगे बताओ आगे क्या करूँ। सर ये जो टू जे है ये उसके नीचे आ जाएगा हमारे पास हो जाएगा साइन ओमेगा एन। मैं नीचे ले जाता हूँ यहाँ से मैं टू और जे को खत्म करता हूँ। क्या आ गया वन ओवर पाई एन आ गया। दिस इज व्हाट ये क्या आ गया साइन साइन ओमेगा एन कैपिटल डब्ल्यू और एन ये ओमेगा। इसको आगे कोई फॉर्म बना सकते हैं सिंक वगैरह की तो बताओ। यस सर डब्ल्यू के साथ मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। ठीक है डब्ल्यू के साथ मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पे आ गया डब्ल्यू ओवर पाई। यहाँ पे आ गया साइन डब्ल्यू एन और नीचे भी मेरे पास आ गया डब्ल्यू एन। आगे सर यहाँ पे आ जाएगा डब्ल्यू बाय सिंक ओमेगा एन डब्ल्यू एन डिवाइडेड बाय पाई। ठीक हो गया बच्चे रोल नंबर 101 ओके। तो गाइस ये आपके कोलीग ने आपको प्रॉब्लम सॉल्व करवा दी। सिंपल सी दिया इंटीग्रल इंटीग्रल का कोई रॉकेट साइंस नहीं है ठीक है। अच्छा ये मेरे पास आ गया w ओवर पाई सिंक w ओवर w n ओवर पाई। ये आंसर है या ये आंसर दोनों में से कोई भी मैं फॉलो कर सकता हूं। उसकी कोई परेशानी हमें नहीं है ठीक है। ये आंसर साइन की फॉर्म में लिखा हुआ और वही सेम आंसर यहाँ पे सिंक की फॉर्म में लिखा हुआ। अब हम आते हैं जरा यहाँ पे और देखते हैं कि W इंट्रोड्यूस करवाने की वजह क्या थी। तो लेट्स सी W ये है पैरामीटर ठीक है। इट कुड बेसिकली यहाँ पे आना चाहिए था माइनस पाए से पाए क्योंकि बेटा इंटीग्रल जो लेना था आपने वो लेना है सिर्फ टू पाए पे। दैट मीन्स दिस शुड हैव बीन माइनस पाए एंड दिस शुड हैव बीन पाए माइनस पाए से पाए। लेकिन हमने W एक वेरिएबल इंट्रोड्यूस करवा दिया ताकि हम W की दूसरी वैल्यूज के ऊपर भी मसलन एक तो ये हो गया ना कि W इज इक्वल टू पाए ठीक है। व्हाट इफ अगर मैं आपसे कहूँ कि W इज इक्वल टू पाए बाय 2 पे देखो जरा ड्रॉ करो क्या बनता है। तो इस वजह से मैंने यहाँ पर W इंट्रोड्यूस करवाया। अब हम थोड़ा सा ध्यान से यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे कुछ चीजें देखना शुरू करते हैं। Let me write the expression जो कि आपके पास आ चुका है। The expression is W over pi
sync w over pi n, ये मैंने निकाला है अभी. ओके सो लेट्स सी दिस फर्स्ट वन. दिस वन इज ड्रॉन फॉर w इज इक्वल टू पाई बाय फोर. w इज इक्वल टू पाई बाय फोर, ठीक है. अब अगर आप इसके अंदर सब्सटीट्यूट कर दें बेटा, w इज इक्वल टू पाई बाय फोर इसके अंदर सब्सटीट्यूट करेंगे तो दिस इज गोइंग टू बी इक्वल टू वन ओवर फोर sinc n ओवर फोर, ठीक है. w की जगह पे पाई बाय फोर सब्सटीट्यूट किया तो ये आती है एक्सप्रेशन व्हेन w इज इक्वल टू पाई बाय फोर, ये एक्सप्रेशन आप. तो नाउ लेट्स सी, सॉरी sinc. ओके नाउ अब उसने ड्रॉ किस तरह किया जरा वो देख लेते हैं. एट n इज इक्वल टू जीरो, एट n इज इक्वल टू जीरो आई हैव sinc जीरो. sinc जीरो इज इक्वल टू वन, सो आई एम विद लेफ्ट विद वन ओवर फोर. आपने ये देखा कि n इज इक्वल टू जीरो पे उसने जो सिग्नल वन बाय फोर का एक सैंपल ड्रॉ किया. बाय द वे ये क्या है, ये x ऑफ n है, ठीक है, डिस्क्रीट टाइम सिग्नल है क्योंकि आपके पास ये ट्रांसफॉर्म गिवन था और आप वापस गए x ऑफ n फाइंड किया. तो एक डिस्क्रीट टाइम सिग्नल आप ड्रॉ करना चाह रहे हैं, ठीक है. एक डिस्क्रीट टाइम सिग्नल आपने ड्रॉ किया, जीरो के ऊपर सैंपल वैल्यू क्या है, वन बाय फोर. उसके बाद sinc फॉर्म है तो आपको पता है कि ये sinc की ही फॉर्म उसने ड्रॉ की है. इंपॉर्टेंट बात इसमें ये है कि ये जो जीरो क्रॉसिंग है ये वाली, ये आती है n इज इक्वल टू फोर के ऊपर. क्यों? बिकॉज एट n इक्वल टू फोर आई हैव sinc वन एंड sinc वन इज जीरो. इस तरह से आप देखो जीरो वन टू थ्री एंड फोर्थ, फोर्थ सैंपल जो उसने ड्रॉ किया है वो उसने जीरो ड्रॉ किया. सिमिलरली नेक्स्ट सैंपल जो जीरो पे ड्रॉन होगा वो होगा n इज इक्वल टू एट पे. क्यों? बिकॉज n इज इक्वल टू एट आई हैव sinc टू एंड sinc टू इज ऑल्सो जीरो. बाकी वे फॉर्म उसने उसी तरीके से ड्रॉ कर दिए. तो ये है w इज इक्वल टू पाई बाय फोर पे. नाउ लेट्स सी एट w इज इक्वल टू पाई बाय टू पे क्या बनता है. w इज इक्वल टू पाई बाय टू पे मेरे पास अगर मैं इसमें सब्सटीट्यूट करूं आई एम गोना गेट वन ओवर टू sinc w की जगह पे पाई बाय टू n बाय टू. ये मेरे पास बेटा जी फॉर्म आती है व्हेन आई सब्सटीट्यूट w इज इक्वल टू पाई बाय टू. अब दोबारा ड्रॉ करना है, ड्रॉ करते हैं. n इज इक्वल टू जीरो पे sinc जीरो इज वन, एम्पलीट्यूड इज वन बाय टू. सो जीरो के ऊपर उसने एम्पलीट्यूड ड्रॉ किया वन बाय टू. उसके बाद n इज इक्वल टू टू पे, n इज इक्वल टू टू पे मेरे पास आता sinc वन एंड sinc वन इज जीरो. तो आप ये देखो जीरो वन टू जो n इज इक्वल टू टू है वहां पे उसने वैल्यू जीरो ड्रॉ किया. फिर n इज इक्वल टू फोर पे उसने वैल्यू जीरो ड्रॉ किया और ओवरऑल उसने एक sinc बनाया हुआ है. ये sinc है, ये एक sinc है, सैंपल्स हैं sinc. सिमिलरली आप w इज इक्वल टू सेवन बाय बाय एट एंड व्हेन द w इज इक्वल टू पाई, दिस इज द इंटरेस्टिंग पार्ट. क्योंकि आपको यहाँ पे रेंज क्या लेनी चाहिए थी, माइनस पाई से पाई. आपने माइनस w से w रखी तो अब मैं आ रहा हूं उसके ऊपर. व्हेन द w इज इक्वल टू पाई, ठीक है, इफ w इज इक्वल टू पाई तो ये जो एक्सप्रेशन है ये क्या बनती है, ये बनती है वन sinc n एंड w इज इक्वल टू पाई, ठीक है. दिस सिंपली बिकम sinc ऑफ n और n इज इक्वल टू जीरो पे वैल्यू वन आएगी, बाकी वन टू थ्री फोर तमाम पे वैल्यू जीरो आएगी एंड दिस इज इंपल्स ऑफ n. ये इसके डेफिनेशन. तो उसने पिक्टोरिकली जान पूछ के w की वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करके तो उसने आपको शो किया है कि बेसिकली आपके पास क्या चीज किस तरीके से बने. बेसिकली हम क्या कर रहे थे, हम w की वैल्यू को बढ़ाते जा रहे हैं और हमारे पास यहाँ पे जो sinc है वो कन्वर्ज हो रहा है. किसको कन्वर्ज हो रहा है, मेरे पास यहाँ पे डेल्टा है. तो ये एग्जांपल है 5.4. पहले हमने प्रूव किया कि डिस्क्रीट टाइम इंपल्स n, पहले हमने जो चीज प्रूव की वो ये थी कि इंपल्स n का जो फोरियर ट्रांसफॉर्म आता है वो वन आता है और फिर हमने प्रूव किया कि वन का इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म जो है वो इंपल्स ऑफ n. दिस इज एग्जाम्पल 5.4. इसमें किसी का कोई क्वेश्चन है, कोई चीज नहीं समझ आई तो मैं से पूछ लें, अदरवाइज फिर हम आगे चलते हैं.
ओके प्रूव ये आपके सामने क्वेश्चन के बारे क्वेश्चन है प्रूव करें द फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ एक्स ऑफ एन ई जे ओमेगा नॉट एन इज दिस फंक्शन ये इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म आता है ये आपको प्रूव करना है ठीक है मैं एक्सप्रेशन लिख देता हूँ प्रूव आप खुद करेंगे एक्स ई जे ओमेगा ठीक है सो मैं दूसरी एक्सप्रेशन देखती हूँ ये आ गया जी आपके पास x ऑफ n आ गया और ये इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म आ गया रिप्रेजेंटेड एज x सो द क्वेश्चन इज ये मैंने दोनों पेयर्स के दिए हैं क्वेश्चन इज प्रूव दैट द फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ दिस इज दिस आप आपको दोनों में से कोई भी एक्सप्रेशन यूज कर सकते हैं इधर यू कैन यूज दिस एक्सप्रेशन टू प्रूव इट दोनों एक्सप्रेशन के लिए बने और यू कैन यूज दिस एक्सप्रेशन टू प्रूव इट सिंपलर वन इज दिस वन आप ये प्रूव कर लें कि एक्स ई जे ओमेगा अगर मैं ये सब्स्टिट्यूट करूँ तो मेरे पास एक्स ऑफ एन जो है वो ई जे ओमेगा नॉट एन बनता है सो दिस इज मच सिंपलर टू प्रूव सो गो ऑन एंड ट्राई टू प्रूव इट सो यूज दिस एक्सप्रेशन इस एक्सप्रेशन को यूज करें एक्स ई जे ओमेगा की जगह पे ये पूरी एक्सप्रेशन को सब्स्टिट्यूट करें और उसके बाद सॉल्व करें और देखें कि आपके पास ई जे ओमेगा नॉट एन आता है कि नहीं ट्राई करें ये ले ये मैंने सब्स्टिट्यूट कर दिया अंदर दिस इज योर एक्स ई जी ओमेगा ये मैंने सब्स्टिट्यूट कर दिया तो यहाँ पे ये यहाँ से आगे को बच्चा सॉल्व कर पाएगा लेकिन आप लोग कोशिश करें और सॉल्व करवाएं हाँ भाई एनीवन यहाँ से आगे को बच्चा सॉल्व करवाएगा ये इंटीग्रल w के साथ है तो क्या करूँ ये कांस्टेंट है चलो इसको मैं बाहर ले आता हूँ एन गोज फ्रॉम माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी टू पाई आई कैन ब्रिंग आउटसाइड टू पाई ओवर टू पाई आ गया अंदर ये चीज आ गई आई एम लेफ्ट विद इम्पल्स ओमेगा माइनस ओमेगा नॉट माइनस पाई एन e raised to power minus j omega n d of omega ये cancel हो गया अब ये तो मैं से किसी को कोई बंदा solve करवा दे इसको किसको solve कर आगे चलाओ यार अंदर लिख रहे हैं ये l जाना हाँ भाई
ए इंपल्स इसके साथ मल्टीप्लाई हो रही है, इसका आंसर क्या आएगा? एनीवन? ये इंपल्स सर ओमेगा की जगह ओमेगा प्लस ओमेगा नॉट प्लस 2 पाई एल आ जाएगा। वेरी गुड, बिल्कुल ठीक है। सो इट्स वेरी सिंपल, आई डोंट नो कितना टाइम क्यों लग रहा है। 2 पाई ये इसी तरीके से साथ लिखा, माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी इंपल्स लिखी, ओमेगा माइनस ओमेगा नॉट माइनस 2 पाई एल। तो यहां पे बेटा जी आपके पास आ जाएगा e रेज़ टू पावर माइनस जे, ओमेगा की जगह पे आपके पास आ जाएगा ओमेगा नॉट प्लस 2 पाई एल, ये आ गया n d ऑफ ओमेगा। दिस इंपल्स इज डिफाइंड एट ओमेगा इज इक्वल टू ओमेगा नॉट प्लस 2 पाई एल, तो वो उसके अंदर सब्स्टिट्यूट करती है। नाउ दिस होल एक्सप्रेशन इज इन टर्म्स ऑफ ओमेगा नॉट, सो दिस इज अ कांस्टेंट, आई कैन टेक इट आउट आउटसाइड। तो इसको मैं बाहर लेके आता हूँ, e रेज़ टू पावर माइनस जे ओमेगा नॉट प्लस 2 पाई एल एन, ये चीज मैंने बाहर ले आया और बाकी सारी चीज मैं अंदर लिखे रहने देता हूँ। Yeah. Now, whatever the value of L is, integral area under the curve, this whole term is simply equal to 1. अच्छा वो जिस बच्ची ने आंसर दिया था फॉर्मूला में लिखवा दे। सर 47. Okay. So the term left is e raised to power minus j omega naught plus 2 pi L n. और इसको अगर मैं ओपन करके अब लिखूं तो ये आती है e रेज़ पावर माइनस जे ओमेगा नॉट एल, और साथ टर्म आती है e रेज़ पावर माइनस जे 2 पाई एल एन। अब बेटा जी इसके अंदर एल और एन दोनों इंटीजर्स हैं, एल एंड एन आर इंटीजर्स, विच मींस दैट दिस टर्म e रेज़ पावर माइनस जे 2 पाई इज ऑलवेज इक्वल टू 1। सो द आंसर इज e रेज़ पावर माइनस J omega naught n. So what we wanted to do is कि हमने ये प्रूव करना था कि फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ e raised to power j omega naught n is this one. माइनस क्यों आया यहाँ पे, एक मिनट एक मिनट, मैंने ओमेगा कहाँ पे गलत बना दिया इस और यहाँ पे 1/2 पाई का जो एक्सप्रेशन था उसमें यहाँ पे माइनस आता है यहाँ प्लस आता है, ये गलती और बोला गलत लिखा हुआ ये प्लस। ओके सो व्हाट वी वांटेड टू डू इज कि हम लोग प्रूव क्या करना चाह रहे थे, वी वांटेड टू प्रूव कि ई जे ओमेगा नॉट एन का डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म ये हो। तो हमने ये एक्सप्रेशन यूज करते हुए उसके अंदर सब्स्टिट्यूट किया एंड देन वी फाउंड कि वाकई ही जब आप इसका इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म लेते हैं तो यू गेट बैक टू ई जे ओमेगा नॉट एन, विच इज सम व्हाट वी वांटेड टू प्रूव। ओके सो अब एक काम और ये कर लेते हैं कि इसको ड्रॉ कर लेते हैं और फिर आगे चलते हैं। अच्छा फॉर द रेफरेंस लेट मी राइट समथिंग, ई जे ओमेगा नॉट टी कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म जब आपने निकाला था तो बेटा जी वो आया था 2 पाई इंपल्स ओमेगा माइनस ओमेगा, ये था इसका ट्रांसफॉर्म, कौन सा कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म। इसी का डिस्क्रीट वर्जन जो कि अभी हमने निकाला है विच इज ई जे ओमेगा नॉट एन, जब हमने इसका डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म निकाला तो यही चीज आई वापस, फर्क सिर्फ इतना है कि पीरियोडिसिटी इंट्रोड्यूस हो गई है माइनस 2 पाई एल, ये जो 2 पाई एल की टर्म है ये पीरियोडिसिटी को शो करती है। अगर आप इसको ड्रॉ करोगे तो एक इंपल्स बनेगी, जब आप इसको ड्रॉ करोगे तो मल्टीपल इंपल्सेस बनेंगी क्योंकि एल की वैल्यू इंटीजर्स है यहाँ पे। तो द लास्ट थिंग व्हिच वी वांट टू डू इज ड्रॉ दिस थिंग, तो ड्रॉ करते हैं।
So the question is draw. करें जी ड्रॉ, इसको ड्रॉ करेंगे और कोई बच्चा बताएगा दूसरा ड्रॉ. हाँ भाई बताए शाबाश. एंड द वैल्यू ऑफ एल इज जीरो, तो इंपल्स कहां पर ड्रॉ होगी? मैग्नेट सर. एम्पलीट्यूड क्या होगा? आप ही अनम्यूट रखो अपने आप को सर. 2π. एंड द वैल्यू ऑफ एल इज इक्वल टू 1, तो इंपल्स कहां पर ड्रॉ होगी? आप ही बताओ सर. ओमेगा ओमेगा नॉट प्लस 2 पाई एल. एम्पलीट्यूड क्या होगा सर? 2 पाई रहेगा एम्पलीट्यूड, सेम रहेगा. द वैल्यू ऑफ एल इज इक्वल टू माइनस 1, तब क्या ड्रॉ होगा सर? माइनस 1 ओमेगा नॉट प्लस 2 पाई एल माइनस 2. देन इट विल बी एट रेप्लिकेशन है. इम्पल्सेस जो है वो रिपीट हो रही है आफ्टर एवरी 2π. ये 2π का गैप है ना आपस में, ओमेगा नॉट प्लस 2π ओमेगा नॉट प्लस 4π. सो 2π के बाद आपके पास इम्पल्सेस रिपीट हो रही है. सो दैट इज व्हाई दिस इज द फोरियर ट्रांसफॉर्म, डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ e रेज्ड टू पावर j ओमेगा नॉट n. उसके बरक्स अगर आप ये चीज ड्रॉ करते सिंपल 2π इम्पल्स ओमेगा माइनस ओमेगा नॉट, बेटा सिर्फ एक इम्पल्स आनी थी कहां पे? यहां पे ओमेगा नॉट के ऊपर, जिसका एम्पलीट्यूड क्या होना था 2π. सो अगेन इट्स द सेम थिंग जो कि अभी मैंने आप लोगों से थोड़ी देर पहले एक एग्जांपल के थ्रू पूछी, और अब मैं दोबारा आपसे पूछता हूँ. इट वॉज समथिंग लाइक दिस. मैं आपको कहता हूँ कि यार एक फोरियर ट्रांसफॉर्म है ये, और एक फोरियर ट्रांसफॉर्म है ये. ठीक है, और हम ये कहते हैं कि इन दोनों में से ई जे ओमेगा नॉट टी का फोरियर ट्रांसफॉर्म कौन सा होगा? तो ये कॉन्टिन्यूस टाइम सिग्नल है, तो इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म ये बनेगा. अगर इसकी जगह पे होता है ई जे ओमेगा नॉट एन, बेटा इसका ट्रांसफॉर्म ये होना था. क्यों? क्योंकि डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म जो होता है वो पीरियोडिक होता है, और ये जो डिस्टेंस है इन दोनों के दरमियान ये 2π, ये 2π. इसी तरीके से जब आप ये जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है इसका इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म लेने के बाद एक्स ऑफ एन कंप्यूट करेंगे, व्हेन यू विल टेक द इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ दिस एक्सप्रेशन एंड यू आर गोइंग टू कंप्यूट एक्स ऑफ एन, तो यू वुड सी के इसका जो एक्स ऑफ एन आएगा दैट इज गोइंग टू बी इक्वल टू, चलिए बल्कि कर लें. ओके, दिस इज द क्वेश्चन. फाइंड आउट एक्स ऑफ एन बाय कंप्यूटिंग द इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म. ये गिवन है एक्स ऑफ एन, फाइंड आउट करो और बताओ किसके इक्वल होना था. करें शाबाश, करें करें, जल्दी से करें.
ये डिस्क्रीट टाइम फॉरियर ट्रांसफॉर्म गिवन है, आई वांट यू टू फाइंड आउट x ऑफ n व्हिच कैन बी कंप्यूटेड एज 1 ओवर 2 पाई 2 पाई के ऊपर इंटीग्रल x e j ओमेगा, जिस जगह पे आप ये पूरी एक्सप्रेशन सब्स्टिट्यूट करोगे एंड देन e रेज़ टू पावर सॉल्व करेंगे और आंसर बताएंगे क्या आता है। क्या बस जिनका भी एग्जांपल सॉल्व करवाइए उसी तरह ये भी सॉल्व होगा। हाँ भाई एनीवन क्या आंसर आ रहा है? ट्रांसमिशन नेगेटिव इनफिनिटी से इनफिनिटी तक ए के डॉट आ जाएगा फिर ई की पावर जे टू पाई के एन ओवर एन। ये आ रहा है? यस सर। मैंने लिख दिया। उसके बाद ये डिस्क्रीट टाइम हार्मोनिकली रिलेटेड कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल्स हैं जो कि सिर्फ यूनिक होते हैं एन के ऊपर, सो आई डोंट नीड टू सम देम अप ओवर द माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी रेंज। आई कुड राइट सिंपली के एन ए ऑफ के ई जे के ओमेगा नॉट एन एंड दिस इज द फोरियर सीरीज रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीरियोडिक सिग्नल। किसी भी पीरियोडिक सिग्नल x ऑफ n को जब हम फोरियर सीरीज के फॉर्म में लिखते हैं तो आप इसका लिख सकते हैं। सो टेक्निकली ये जो ट्रांसफॉर्म आपने यहाँ लिखा हुआ है दिस इज द ट्रांसफॉर्म, दिस इज द डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ पीरियोडिक सिग्नल, जिसका हमने कॉन्टिन्यूस टाइम के केस में भी निकाला था ना। दिस इज द डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ पीरियोडिक सिग्नल। So whenever you get a periodic signal, तो उसका फोरियर ट्रांसफॉर्म आप इस एक्सप्रेशन के थ्रू निकालेंगे। सो जस्ट लाइक इन दिस प्रीवियस चैप्टर वी कैन कंप्यूट द ट्रांसफॉर्म फॉर बोथ पीरियोडिक एंड नॉन पीरियोडिक सिग्नल। व्हेन यू आर कंसीडरिंग अ पीरियोडिक सिग्नल दिस इज द एक्सप्रेशन ऑफ द ट्रांसफॉर्म विच यू आर गोइंग टू यूज। व्हेन यू आर यूजिंग अ नॉन व्हेन यू व्हेन द सिग्नल इज नॉन पीरियोडिक देन दिस इज दीज आर द एक्सप्रेशंस विच यू आर गोना यूज फॉर द फोरियर ट्रांसफॉर्म। तो ये उसका प्रूफ था उस एक्सप्रेशन का। चलें करें सॉल्व जल्दी से। कहता है फाइंड द फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ पीरियोडिक सिग्नल गिवन बिलो। ये सिग्नल एक गिवन है कॉस ओमेगा नॉट एन, ओमेगा नॉट को एंड पे सब्स्टिट्यूट कर लीजिएगा, अभी मत करें ठीक है, अभी इसी तरह इसको सॉल्व करें। एक्स ऑफ एन इज इक्वल टू कॉस ऑफ ओमेगा नॉट एन, इसका आपने ट्रांसफॉर्म निकालना है। पीरियोडिक सिग्नल है तो पीरियोडिक सिग्नल का ट्रांसफॉर्म जो निकाला जाता है वो उसका एक्सप्रेशन ये है जो अभी हमने थोड़ी देर पहले प्रूव किया विच इज के गोज फ्रॉम माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी टू बाय ए की इंपल्स ओमेगा माइनस टू बाय के ओवर ये लिखा हुआ है ठीक है वो चीज। और इसमें ए के क्या है फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट,
करो भाई इसको सॉल्व, इसके फोरियर सीरीज कोफिशिएंट्स निकालो व्हिच यू कैन कंप्यूट थ्रू द इंस्पेक्शन। इंस्पेक्शन के थ्रू फोरियर सीरीज कोफिशिएंट्स निकालें, उसके बाद सब्स्टिट्यूट करें और मुझे फाइनल एक्सप्रेशन बताएं कि क्या आता है ट्रांसफॉर्म। शाबाश करें। हाँ भाई कोई बच्चा पहले फोरियर सीरीज कोफिशिएंट्स बताएगा कॉज ऑफ ओमेगा नॉट एन की क्या है। वन बाय टू बताओ, ट्रेन करो बेटा किस तरह आते हैं सर। ई जे ओमेगा नॉट टी प्लस E minus J omega naught T divided by 2 N आ जाएगा ठीक है। इसके बाद क्या किया सर, इसको ब्रेक कर देंगे 1 by 2 E J omega naught N plus 1 by 2 ठीक है। इसके बाद क्या किया सर, उसके बाद फिर कंपेयर करेंगे ठीक है। वो एक्सप्रेशन बताओ जो A कंपेयर करो A ए के ट्रांसमिशन ए के ई की पावर जे ओमेगा एन ठीक हो गया। अब यहाँ पे जब आप कंपेयर करते हो तो आपके पास ए वन की क्या वैल्यू है, वन बाय टू, वन बाय टू। ए माइनस वन की क्या वैल्यू है, वन बाय टू ठीक है। ए नॉट की क्या वैल्यू है, नोट की सर जीरो सर जीरो। और बाकी तमाम कोफिशिएंट्स की ए टू ए माइनस टू ए थ्री ए माइनस थ्री की उनकी क्या है, उनकी भी सर वन बाय टू है ना, गलत। उनकी किस तरह वन बाय टू होगी, क्या यहाँ पे तुम्हें कोफिशिएंट में ई जे टू ओमेगा नॉट एन कहीं नजर आ रहा है? नो सर। फिर ए प्लस माइनस टू भी जीरो है, ए प्लस माइनस थ्री भी जीरो, बाकी सारे कोफिशिएंट जीरो हैं, तो सिर्फ दो ही कोफिशिएंट हैं ए प्लस वन और माइनस वन के लिए ठीक है। रोल नंबर बोलो सर। 28 28 28 ठीक हो गया। ओके सो ये कोफिशिएंट्स आपने निकाल लिए, कोफिशिएंट्स निकालने के बाद आपने सिंपली इसके अंदर सब्स्टिट्यूट करना था, विच मीन्स दैट द वैल्यू ऑफ के गोज फ्रॉम माइनस वन टू वन टू पाई ए के सिंपल ओमेगा माइनस टू पाई के ओवर हो गया। ओके सो नेक्स्ट आपके पास ए ऑफ के की वैल्यू 1 बाई टू है, के की वैल्यू माइनस वन और 1 है, जब आप ये चीजें सब्स्टिट्यूट करते हैं इसके अंदर एंड दिस थिंग ये जो ये लिखा हुआ है 2 पाई के ओवर एन, दिस इज बेसिकली ओमेगा नॉट, बिकॉज इन डिस्क्रीट टाइम केस ओमेगा नॉट इज इक्वल टू 2 पाई के ओवर एन। अगर आप रिकॉल करो तो द फाइनल आंसर आफ्टर आई ओपन दिस अप एंड राइट द एक्सप्रेशन दैट इज पाई इंपल्स ओमेगा माइनस ओमेगा नॉट प्लस पाई इंपल्स ओमेगा प्लस, ये मेरे पास आ रही है ठीक आ गया। एंड दिस अब ओमेगा नॉट की वैल्यू उसने क्या बताई है 2 पाई ओवर 5, तो लेट मी राइट दैट एज वेल, पाई इंपल्स ओमेगा माइनस 2 पाई बाय 5 प्लस पाई इंपल्स ओमेगा प्लस 2 या। अब अगर मुझे इसको ड्रॉ करना है नाउ रिमेंबर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, वेरी इंपॉर्टेंट, ये जो एक्सप्रेशन है दिस गिव्स यू द ट्रांसफॉर्म ओनली इन माइनस पाई टू पाई पीरियड। अभी क्यों, उसकी वजह भी मैं बता। अब इसको अगर मैं ड्रॉ करूं तो इफ आई ड्रॉ इट अप इट कम्स आउट टू बी लाइक दिस,
let's suppose this is pi, this is minus pi, so 2 pi by 5 कहीं यहाँ पे करके आ जाएगा, ठीक है? So मैं कहता हूँ ये 2 pi by 5 है, या मैं इसको कहता हूँ ये omega naught है, ठीक है? और इसका amplitude क्या है? Pi है. इसी तरीके से minus 2 pi by 5 या minus omega naught यहाँ पे आ गया, और इसकी amplitude भी क्या है? Pi. ये मैंने draw कर दिया. लेकिन क्या ये फोरियर ट्रांसफॉर्म मैंने कंप्लीट ड्रॉ कर दिया है? बताएं, इज इट, इज दिस इट? क्या बस यही है फोरियर ट्रांसफॉर्म या कोई चीज मिसिंग है इसमें? सर मैंने ड्रॉ कर दिया, लेकिन क्या ये एक्सप्रेशन, क्या ट्रांसफॉर्म कंप्लीट ड्रॉ हो चुका है या कोई चीज मिसिंग है? नो सर, ये रिपीट करेगा. सर रिपीट करेगा, बिल्कुल रिपीट करेगा. तो क्या आप मुझे ये बता सकते हैं कि जो अगला पॉइंट आएगा, अगर ये 2 पाई है तो अगला पॉइंट, ये अगली इंपल्स किस लोकेशन पे आएगी? इफ दिस इज, ये इंपल्स है आपकी ओमेगा माइनस ओमेगा नॉट पे, तो अगली इंपल्स किस जगह पे आएगी? दोबारा बताएं. टू पाई माइनस ओमेगा नॉट, टू पाई प्लस ओमेगा नॉट, इसी तरीके से यहाँ. तो द ओनली थिंग मिसिंग इज कि इसमें आपने पीरियोडिसिटी शो नहीं की. इस तरीके से ये जिस तरह जीरो के अगेंस्ट आपने बनाया है ना माइनस ओमेगा नॉट ओमेगा नॉट पे, इसी तरीके से टू पाई पे, टू पाई माइनस ओमेगा नॉट, टू पाई प्लस ओमेगा नॉट, यहाँ पे माइनस टू पाई पे, माइनस टू पाई प्लस ओमेगा नॉट, माइनस टू पाई माइनस ओमेगा नॉट. सो अब जब आप इस तरीके से ये ड्रॉ करोगे तो नाउ इट्स अ कंप्लीट फोरियर ट्रांसफॉर्म, क्योंकि अब इसके अंदर पीरियोडिसिटी आपने शो कर दी. तो इंपॉर्टेंट थिंग ये थी इसके अंदर कि जब आप ये एक्सप्रेशन यूज करते हो, इस एक्सप्रेशन को यूज करने के बाद जो ट्रांसफॉर्म आता है वो सिर्फ एक पीरियड के लिए होता है, ये सिर्फ माइनस पाए बाय पाए के लिए था, बाकी आपने ड्रॉ करना है साथ. ये आपको पता होना चाहिए कि ये जीरो के अराउंड था, अगला टू पाए के अराउंड इसी तरह बना दो, फिर थ्री पाए के अराउंड इसी तरह बना दो, ठीक है? सो दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग विच इज मिसिंग इन दिस पर्टिकुलर एग्जांपल. एग्जांपल है 5.5. Okay, the next question is find the find the Fourier transform of discrete time periodic impulse train. तो बच्चा पहले बताएगा ये impulse train क्या होती है? Anyone? हाँ भाई, व्हाट इज इंपल्स ट्रेन? फ्लोर ओपन है, जिन्होंने आंसर दे दिया उनके लिए भी. अब जी बेटा बताएं. जिसमें स्पेसिफिक इंटरवल ऑफ टाइम के बाद इंपल्सेस आती रहती हैं. आवाज बहुत कम है, मैं खुद बता रहा हूँ. इंपल्स ट्रेन यार मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, डिस्क्रीट टाइम ड्रॉ करनी है. डिस्क्रीट टाइम सर, डिस्क्रीट वैल्यू पे इंपल्सेस आ जाएंगी इनफिनिटी से माइनस इनफिनिटी तक. इम्पल्स ट्रेन जिसमें इम्पल्सेस रिपीट होना शुरू हो जाए आफ्टर अ सर्टेन टाइम पीरियड, दैट इज सिंपली कॉल्ड द पीरियोडिक इम्पल्स ट्रेन. पीरियोडिक का मतलब है कि पीरियोडिक सिग्नल है, इम्पल्स ट्रेन का मतलब है कि इम्पल्सेस है जो कि रिपीट होना शुरू हो. सो इसके अगर हम मैथमेटिकल एक्सप्रेशन लिखना चाहें पीरियोडिक इम्पल्स ट्रेन की, तो वो ये बनती है एक्स ऑफ एन इज इक्वल टू pulse n minus k n.
ये आपके पास इसकी पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन की एक्सप्रेशन है, ए गोज़ फ्रॉम माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी इंपल्स एन माइनस के एन। और उसके बाद आप अगर इसको ड्रॉ करना चाहें वांट टू अवॉइड एक्स ऑफ एन एन, ठीक है, जब आप उसको ड्रॉ करते हैं तो इसमें के फॉर के इज इक्वल टू जीरो द फर्स्ट इम्पल्स इज एट दिस पॉइंट, ये आ गई आपकी पहली इम्पल्स जीरो के ऊपर, नेक्स्ट इम्पल्स k इज इक्वल टू वन, द नेक्स्ट इम्पल्स इज गोइंग टू बी एट n, नेक्स्ट इम्पल्स इज गोइंग टू बी एट 2n एंड दिस होल्ड ऑन। सिमिलरली यहाँ पे इम्पल्स आएगी माइनस n, माइनस 2n एंड गोज ऑन, ठीक होंगे। और दरमियान में सारे बाकी सारे सैंपल वैल्यूज क्या है, जीरो है, बाकी सारे सैंपल वैल्यूज क्या है, जीरो। सो दिस इज द पीरियोडिक इम्पल्स, an impulse which repeats itself after a certain time period, periodically. Okay guys, so the question at hand is, find the Fourier transform of discrete time periodic impulse train. Ab ye periodic signal hai. This is a periodic signal, jiska aapse wo Fourier transform maang raha hai. So periodic signal ka Fourier transform, abhi jiska thodi der pehle bataya, uske liye jo expression hum use karte hain, wo ye hai. हो गया 2 पाई ए के इंपल्स डब्ल्यू माइनस के ओमेगा नॉट, ये आ गया आपके पास फोरियर ट्रांसफॉर्म, ठीक है। और इसके अंदर अब आपको क्या चीज फाइंड आउट करने की जरूरत है, यू नीड टू फाइंड आउट ए ऑफ के, A of K क्या है, फोरियर सीरीज कोफिशिएंट्स है, किसके फोरियर सीरीज कोफिशिएंट्स, पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन के फोरियर सीरीज कोफिशिएंट्स आप लोग निकाल दें। तो करें ही सॉल्व करें इसको, शाबाश मुझे बताएं, मैं A of K की एक्सप्रेशन लिख देता हूँ, फोरियर सीरीज कोफिशिएंट्स हम किस तरीके से निकालते थे, उसका एक्सप्रेशन ये था 1/n समेशन ओवर 1 पीरियड x of n e raised to power minus j ओमेगा नॉट एन। चले जी शाबाश, इसको सॉल्व करें, फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट्स निकाल के बताएं क्या आते हैं। 1/n सर, 1/n, ठीक है, थोड़ा सा सॉल्व करो बेटा, यहाँ से थोड़ा सा सॉल्व करवाना शुरू करें जी, बोले जी। जीरो से एन माइनस वन तक, जीरो से एन माइनस वन तक, ठीक है, एक्स ऑफ एन की जगह पे क्या लिखूं, हाँ भाई x ऑफ n की जगह पे क्या लिखूं, x ऑफ n की जगह पे सर वो 2π कुछ क्या कहते हैं, व्हाट शुड आई राइट इन द प्लेस ऑफ x ऑफ n, इन दिस लिमिट n इज इक्वल टू 0 टू n माइनस 1, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ x ऑफ n, 2π, फिर एनीबॉडी एल्स कोई सॉल्व करवाएगा मुझे जी, बेटा जी आप बात करें तो पहले बात कर जी सर, इंपल्स ऑफ एन माइनस के एन, बेटा मैं ये पूछ रहा हूँ, ये देखिए ये आपके पास एक्स ऑफ एन ड्रॉन है, हमारे किसी दोस्त ने हमें बताया कि जो रेंज है वो 0 से n माइनस 1 तक है, अगर आपको इस तरह कंफ्यूजन होती है तो आप बेशक इतना ले लें माइनस n बाई 2 से n बाई 2 ले लें, चले ये भी तो एक ही पीरियड है ना, या मैं 0 से n माइनस 1 तक ले लूँ या मैं माइनस n बाई 2 से n बाई 2 ले लूँ, दोनों लिए जा सकते हैं, कोई मसला नहीं, दोनों में एक ही इम्पल्स आती है बेशक, और वो इम्पल्स ये है, मैं x ऑफ n की जगह पर लिखूंगा इम्पल्स ऑफ n, क्योंकि ये है ना इम्पल्स आ रही है इसके अंदर स्टेशन में, और उसके बाद मैं लिखूंगा e माइनस जे के मैगा नॉट एन। नाउ आई नीड टू सॉल्व दिस थिंग सिंपल, इसको मुझे सॉल्व करना है, विच इज स्ट्रेट फॉरवर्ड, 1/n, n गोज़ फ्रॉम 0 टू n माइनस 1, इंपल्स ऑफ n इज डिफाइंड एट n इज इक्वल टू 0, विच मीन्स दैट दिस इज इंपल्स n e रेज़ टू पावर 0,
e raise to power is 0 and impulse of n summation करोगे तो 1 आएगा. So the answer is 1 over n. This is the Fourier series coefficient. Now go on, substitute it in this particular expression and find out Fourier transform. Fourier transform जल्दी से find out करें और draw करें. Draw करके बताएंगे मुझे. X e j omega को draw करें. I want you to draw this thing. Chale Nishab, draw karke batae. So summation minus infinity to plus infinity through pi k a k. We formula ne matlab is. Okay, the question is draw this thing. Just simply tell me how you will draw this thing. Okay. Now, anyone, draw this thing. Sir, ye 2 pi by n. Pehli impulse kahan pe aayegi? Sir, 0 pe, sir. 0 pe. What will be its amplitude? Sir, 2 pi by n. 2 pi by n. Next impulse kahan pe aayegi? Sir, ye omega naught pe, sir. Omega naught pe. What will be its amplitude? Sir, 2 pi by n. Theek hai. Next impulse? Sir, 2 omega naught. Amplitude? Sir, ye same 2 pi by n. Okay, theek ho gaya. Isi tarike se yahan pe minus omega naught. Minus 2 omega naught and similarly it will go on. Okay, in saro ka amplitude 2 pi by n hai. Roll number bole. Sir, 32, sir. 32? Yes, sir. 32 draw ho gaya. So this is the Fourier transform of periodic impulse train. Okay, ye important, very important, very, very important transform relation hai. Theek hai? This is the Fourier transform of periodic impulse train. So, ye iska draw kar liya, transform, aur ye hai uske paas, aapke paas, original signal. Okay. Now come the properties. Hamara time kitna hai? Okay, we have time. So my properties start karne se pehle rest ko summarize kar. Okay guys, now we properties रह गई हैं. Properties मैं भी बता देता हूँ आप लोगों की. They are similar to the continuous time scenario. ठीक है, तो उस पे हम आते हैं अभी. We have studied Fourier series and Fourier transform. We have seen the relations for both continuous time and discrete time domain. हमने सारे relations, चार तरह के relation लिखे हैं, वो मैं सारे यहाँ पे लिख रहा हूँ ताकि हम एक दफा relations देख लें अब final. Continuous time domain, discrete time domain, ठीक है? Continuous time domain and discrete time domain. चले मैं ये नहीं. हमने जो पढ़ी है, what we have studied is Fourier series and we have studied Fourier transform. Okay, we have studied continuous time Fourier series, discrete time Fourier series, continuous time Fourier transform, discrete time Fourier transform. So I want to write down the expressions in saron ke. Okay.
और फिर हम कुछ क्वेश्चन आप लोगों से पूछेंगे और देखते हैं कि कितना याद है. So let me first write the expressions for continuous time Fourier series. Carry time domain relation. The frequency domain relation A of K जो Fourier series थे वो किस तरह Fourier series coefficient को हम किस तरह निकालते थे. All these relations we have studied in past two chapters. This is the expression for continuous time Fourier series. Okay. Now let me write over here the relation for the discrete time Fourier series. And then the Fourier series coefficients were computed like this. ठीक हो गया. So this we have already seen. ये हम already देख चुके हैं. Now coming to the continuous time Fourier transform. Continuous time Fourier transform. ठीक है जी. एंड देन ट्रांसफॉर्म दिस इज द कॉन्टिन्यूअस टाइम फॉर ट्रांसफॉर्म. एंड नाउ कमिंग टू द लास्ट कॉन्टिन्यूअस डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म जो कि आज हमने पढ़ा है. And then the transform itself. Sorry, मैं यहाँ पे notation गलत use कर गया हूँ. Let me correct the notation. ये continuous time case में j omega था और यहाँ पे e j omega. Coming back, x e j omega is equal to yeah. Okay, guys. So the last three chapters were all about these four expressions, their implementation, intuition, and the problems related to these. Continuous time Fourier series and discrete time Fourier series were in chapter number 3. Continuous time Fourier transform was in chapter number 4. Discrete time Fourier transform was in chapter number 5.
एक्सप्रेशन सारे लिखे हुए हैं यहाँ पे एंड इफ यू विल लुक एट देम सो यू कैन एक्चुअली फाइंड आउट कि ये बिल्कुल एक जैसे एक्सप्रेशन हैं, इनमें ज्यादा फर्क नहीं है, दे आर वेरी मच सिमिलर दी कॉन्टिन्यूस टाइम एंड डिस्क्रीट टाइम वैल्यू स्पेसिफिकली। अब यहाँ पे जो छोटी सी चीजें हमें आपको बताने की जरूरत है या जो मैं जिसकी वजह से मैंने ये सारी रीकैप करने का सोचा तो वो ये है कि अब अगर हम इसको देखें कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर सीरीज तो ये बेटा टाइम डोमेन रिप्रेजेंटेशन है और ये फ्रीक्वेंसी डोमेन है, ठीक हो गया। उसके बाद फोरियर सीरीज एक्स ऑफ टी पीरियोडिक है, ठीक है, क्योंकि ये फोरियर सीरीज पीरियोडिक सिग्नल्स के लिए निकाली जाती है एंड सेकेंडली एक्स ऑफ टी पीरियोडिक है और एक्स ऑफ टी कॉन्टिन्यूस सिग्नल है, कॉन्टिन्यूस नेचर है क्योंकि कॉन्टिन्यूस टाइम, ठीक है। ए ऑफ के जो कि फोरियर सीरीज कोफिशियंट्स हैं ये डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसीज हैं, ठीक है, डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसीज हैं क्योंकि अगर जब आप ड्रॉ करते थे तो आप इस तरह की चीजें ड्रॉ करते थे फोरियर सीरीज को इस तरह ड्रॉ करते थे, डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसीज हैं। और दूसरा नॉन पीरियोडिक है फोरियर सीरीज कोफिशियंट, कौन से कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर सीरीज कोफिशियंट नॉन पीरियोडिक होते हैं। आप जरा डिस्क्रीट टाइम केस में आए x ऑफ n क्योंकि फोरियर सीरीज की बात कर रहे हैं तो पीरियोडिक है टाइम डोमेन, और उसके बाद x ऑफ n क्योंकि हम डिस्क्रीट टाइम की बात कर रहे हैं तो इसकी नेचर क्या है डिस्क्रीट है। फोरियर सीरीज कोफिशियंट्स में आए a ऑफ k क्या इनकी नेचर क्या है डिस्क्रीट नेचर है और a ऑफ k पीरियोडिक है। रिमेंबर फोरियर सीरीज कोफिशियंट्स डिस्क्रीट टाइम के क्या होते थे पीरियोडिक होते थे और कॉन्टिन्यूस टाइम के नॉन पीरियोडिक होते हैं। तो ये आ गई चीज। अब आते हैं नीचे, अगेन दिस इज टाइम डोमेन दिस इज फ्रीक्वेंसी डोमेन, दिस इज टाइम डोमेन एक्सप्रेशन दिस इज फ्रीक्वेंसी डोमेन एक्सप्रेशन। फोरियर ट्रांसफॉर्म पे आते हैं एक्स ऑफ टी जो ये पर्टिकुलर एक्सप्रेशन मैंने लिखा है ये नॉन पीरियोडिक सिग्नल है, नॉन पीरियोडिक सिग्नल है और दूसरा एक्स ऑफ टी कॉन्टिन्यूस है नेचर उसकी क्योंकि कॉन्टिन्यूस टाइम है। ट्रांसफॉर्म की बात करते हैं, ट्रांसफॉर्म जो है एक्स ऑफ जे ओमेगा नॉन पीरियोडिक है और कॉन्टिन्यूस है, ठीक है, नॉन पीरियोडिक और कॉन्टिन्यूस नेचर है। इधर आ जाए एक्स ऑफ एन पे, एक्स ऑफ एन जो कि डिस्क्रीट टाइम सिग्नल है नॉन पीरियोडिक है क्योंकि ट्रांसफॉर्म की बात कर रहे हैं नॉन पीरियोडिक है और डिस्क्रीट है एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट जहां पे आके हम लोग गलती करते हैं एक्स ई जे ओमेगा जो के डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म है दिस इज पीरियोडिक एंड दिस इज कॉन्टिन्यूअस इन नेचर। दिस इज द पॉइंट जहां पे आके हम लोग मार्क करते हैं, ठीक है, डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म इज पीरियोडिक and it's continuous in nature. Confusion कहाँ पे होती है जब आप सुनते हो कि discrete time Fourier transform है तो यार transform भी discrete होना चाहिए, नहीं transform continuous, ठीक हो गया। So this is the recap of summary relations, ये लिखे हैं यहाँ से बहुत सारी चीजें पता चलना शुरू हो जाती है। जब भी summation आती है तो उसका मतलब होता है जो parameter जो variable है वो discrete है, इसीलिए हमने कहा कि एक एक ही डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी है। यहाँ पे समेशन आ रही है आपके पास, जब इंटीग्रल आता है तो इसका मतलब है जो सिग्नल है वो कॉन्टिन्यूस है, इसी वजह से यहाँ पे एक्स ऑफ टी कॉन्टिन्यूस आया। यहाँ पे माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी तक लेके जा रहे हैं आप, क्यों, क्योंकि डिस्क्रीट टाइम सॉरी कॉन्टिन्यूस टाइम सिनेरियो में एक्सपोनेंशियल्स हार्मोनिकली रिलेटेड कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल्स यूनिक होते हैं। यहाँ पे आप ओवर वन पीरियड लेके जा रहे हो समेशन को, क्यों, क्योंकि डिस्क्रीट टाइम केस में जो हार्मोनिकली रिलेटेड कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल होते हैं दे आर डिस्टिंक्ट ओनली फॉर एन ओनली ओवर वन पीरियड, इस वजह से समेशन सिर्फ वन पीरियड के ऊपर की है। इसी से नीचे आ जाए, यहाँ पे माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी और माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी लिमिट्स हैं आपकी, क्यों, क्योंकि फोरियर ट्रांसफॉर्म जो है कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म जो है वो नॉन पीरियोडिक होता है और वो रिपीट नहीं करता,
यहाँ पे अगर आप आते हैं तो यहाँ पे एक्स की जे ओमेगा के साथ लिमिट आपने 1 ओवर 2 पाई की डाल दी है, क्यों? क्योंकि एक्स की जे ओमेगा जो है वो सिर्फ 0 से 2 पाई तक यूनिक होता है और उसके बाद फिर पल्सेस रिपीट होना शुरू करती है, क्यों? क्योंकि डिस्क्रीट टाइम सिनेरियो में यूनिक फ्रिक्वेंसी 0 से 2 पाई तक होती है और पाई के ऊपर मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी या रेट ऑफ ऑसिलेशन होती है। तो ये इंट्यूटिवली इन एक्सप्रेशन के मतलब है जो यहाँ पे अभी तक स्टडी की है, 4 चैप्टर के 3 चैप्टर के अंदर। तो दिस इज द फर्स्ट टू, दिस इज चैप्टर 3, दिस वॉज चैप्टर 4 एंड दिस इज चैप्टर 5। तो बेटा ये आपके पास सिग्नल सिस्टम्स का क्रक्स है। अगर कोई आपसे पूछे कि आपने सिग्नल एंड सिस्टम्स पढ़ी है कि नहीं पढ़ी, तो बेसिकली ही इज आस्किंग यू वेदर यू आर अवेयर ऑफ द सीरीज एंड ट्रांसफॉर्म्स। ये नहीं आपसे कोई पूछेगा कि आपने सिग्नल ट्रांसफॉर्मेशन आती है आपको कि नहीं आती है। दोज आर एसेंशियल बैकग्राउंड नॉलेज जो कि आपको चाहिए। लेकिन इंटरव्यू के अंदर कोई क्वेश्चन पूछेगा तो वो आपसे यही पूछेगा कि यार फोरियर सीरीज क्या होती है, फोरियर ट्रांसफॉर्म्स क्या होते हैं, डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म पीरियोडिक होता है, नॉन पीरियोडिक होता है, ठीक है? इस तरह के क्वेश्चन आप तो ये समरी है उन तमाम की। ओके गाइस, सो द टॉपिक व्हिच इज लेफ्ट नाउ फ्रॉम दिस चैप्टर इज द प्रॉपर्टीज ऑफ डिस्क्रीट टाइम फॉर ट्रांसफॉर्म। मैं इनके ऊपर ज्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा बिकॉज ये उसी तरह की प्रॉपर्टीज है जिस तरह की हमने कॉन्टिन्यूस टाइम फॉर ट्रांसफॉर्म में पढ़ी है। एंड सेकेंडली बिकॉज यू विल बी गिवन द टेबल, so there is no point in discussing it in detail. Haan, implications aap logon ko pata honi chahiye, which we will discuss. Okay, so properties of discrete time Fourier transform. Let me write the transform pair first. So humne aaj study kar li hai. The transform pair is 1 over 2 pi, 2 pi, x, हो गया और उसके बाद एक्स जे ओमेगा डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म ये एक्सप्रेशन मैंने लिख दिया फोरियर ट्रांसफॉर्म पेयर। Okay, the properties of discrete time Fourier transform, the first notation which we are going to establish is ke jis tarike se ye maine yahan pe pair likhe, so x of n we can write in this form, iska jo Fourier transform hai that is the x e j of omega. So similarly x1n Fourier transform is x1 e j omega and x2n Fourier transform is x2 e j omega. So the first property which we have already seen is the periodicity property. What we have seen is that the Fourier transform is periodic with period 2 pi, okay? Which basically means this, कि अगर मेरे पास x e j omega है और अगर मैं compute करूँ x e j omega plus 2 pi, if I compute this, then this is simply equal to x e j of omega. This we have already seen. कि जो फोरियर ट्रांसफॉर्म है वो पीरियोडिक होता है विद अ पीरियड 2 पाई, आफ्टर 2 पाई इट्स रिपीट्स इटसेल्फ, सो दिस इज द पीरियोडिसिटी प्रॉपर्टी व्हिच वी हैव ऑलरेडी लुक्ड एट। द सेकंड वन इज द लिनियरिटी व्हिच इज अगेन वी हैव सीन कपल ऑफ टाइम्स, व्हिच इज अगर कोई भी दो सिग्नल्स हैं व्हिच आर बीइंग एडेड, इफ आई हैव अ सिग्नल y ऑफ n व्हिच फोरियर ट्रांसफॉर्म इज बीइंग रिप्रेजेंटेड बाय y ऑफ e j ओमेगा एंड इफ आई कैन रिप्रेजेंट माय सिग्नल y ऑफ n as a sum of two separate signals or ye scaling parameters hain, then I can write the Fourier transform as a sum of their individual transforms. So x1n transform is x1 e j omega, x2n transform is x2 e j omega. So this is the linearity property which is useful when you have a signal which can be decomposed into simpler signals whose transforms you guys are already aware of. So wahan pe aap ye use karte. Next one, टाइम शिफ्टिंग एंड फ्रीक्वेंसी शिफ्टिंग, बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से हमने कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म की देखी थी। सो दिस इज द टाइम शिफ्टिंग व्हेन यू शिफ्ट योर सिग्नल इन द स्पेशियल डोमेन ऑफ द टाइम डोमेन।
So what happens in the frequency domain is that there is going to be this factor which is going to be introduced with the transform. Now this factor will result in only phase shift, not in the magnitude shift. Remember, x, e, j, omega, क्योंकि ट्रांसफॉर्म है ये कम्प्लेक्स भी हो सकता है. इन केस ऑफ अ कम्प्लेक्स ट्रांसफॉर्म इट इज गोइंग टू हैव टू कंपोनेंट्स. वन इज द मैग्नीट्यूड स्पेक्ट्रम जो कि इसकी मैग्नीट्यूड है एंड द सेकंड वन इज द फेज. सेकंड वन इज द फेज. ठीक है, ये हमने लास्ट टाइम इनोटेशन सेट की थी. सो इफ वी शिफ्ट आवर सिग्नल इन द स्पेशियल डोमेन बाय अ सर्टेन फैक्टर देन द ट्रांसफॉर्म is in the transform domain on the frequency domain this factor is introduced. Aur ye jo factor hai ye sirf phase shift karta hai. Why? Kyunki e minus j omega n naught ki jo magnitude hai wo 1 hai. Frequencies ki amplitude change nahi hoti, unke phase mein change aati hai. Similarly, if I shift my spectrum in the frequency domain, agar frequency domain mein main apne spectrum ko shift karun, which is done over here, कि मैंने ओमेगा माइनस ओमेगा नॉट स्पेक्ट्रम, लेट सपोज माय स्पेक्ट्रम वाज समथिंग लाइक दिस, इस तरह का स्पेक्ट्रम था मेरे पास. ठीक है, ये जीरो पे था ओरिएंटेड, तो मैं इसको उठा के आगे ले आया हूं स्पेक्ट्रम को. लेट सपोज माय स्पेक्ट्रम इज नाउ लाइक दिस, सो आई हैव शिफ्टेड. इफ आई शिफ्ट माय स्पेक्ट्रम इन द फ्रीक्वेंसी डोमेन, सो जो ड्युअलिटी प्रॉपर्टी है उसके मुताबिक टाइम डोमेन के अंदर आपके पास ये वाला फैक्टर इंट्रोड्यूस हो गया. ठीक है, सो दीज आर द टाइम शिफ्टिंग एंड द फ्रीक्वेंसी शिफ्टिंग. Next is the conjugate and conjugate symmetry. So conjugate and conjugate symmetry, just like before, कि अगर आपके पास signal जो है वो real है, ठीक है, complex नहीं है, तो उस case में आपके पास जब आप उसका conjugate लेते हैं, तो उसके conjugate का जो Fourier transform है, that is this one. And if the signal is real, then x e j omega becomes equal to this, because in that scenario, x of n becomes equal to x star n when the signal is real. तो इनके ट्रांसफॉर्म जो है वो इक्वल हो जाते हैं. डिफरेंसिंग एंड एक्यूमुलेशन, द नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज द डिफरेंशिएशन. डिफरेंसिंग एंड एक्यूमुलेशन, हमने वहां पे कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म में डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन पढ़ी थी. स्टडीड द प्रॉपर्टीज ऑफ डिफरेंशिएशन एंड इंटीग्रेशन इन द कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म. So these are their discrete time counterparts, differencing and accumulation. ठीक है, so differencing जो कि differentiation का counterpart है discrete time में, that is simply x of n minus x n minus 1, difference of two consecutive samples. So उसका transform ये आता है. How ये किस तरह आया? X of n का transform जो है वो x e j omega है, and then x n minus 1 का transform, अभी थोड़ी देर पहले जो हमने प्रॉपर्टी देखी उस प्रॉपर्टी के बदौलत उसका ट्रांसफॉर्म होगा e माइनस j ऑफ ओमेगा x e j ओमेगा. ये कौन सा ट्रांसफॉर्म, ये कौन सी प्रॉपर्टी, ये वाली प्रॉपर्टी लगाई है, ये टाइम शिफ्टिंग. ठीक है, दिस इज द प्रॉपर्टी विच आई हैव यूज्ड. सो यहाँ पे x n माइनस वन, n नॉट की वैल्यू यहाँ पे वन है, तो दिस इज द ट्रांसफॉर्म. एंड देन जब आप माइनस करके कॉमन लेते हैं तो दिस इज योर एक्सप्रेशन. इसी तरीके से accumulation, accumulator जो के up to a certain point it will add all the sample values up to a certain point, that is called the accumulator. उसका transform आपके पास ये given है. इसके proof book में given है, but you don't need to look at it. Just अगर आया तो ये expression use करनी है. So these are the differencing and accumulation. Next is the time reversal. If we reverse the time on in the spatial domain, so the transform is simply also reverse. X e minus j omega आ जाएगा. Then this one is an important property. बाकी जितनी properties यहाँ पे लिखी है, Parseval's relation भी वही है, differentiation in frequency भी उसी तरीके से है. So I will not discuss these. These are all as we have seen in the continuous time Fourier transform. The only difference property is this one, time expansion. इसको हमें थोड़ा सा समझने की और देखने की जरूरत है. अच्छा, कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म में हम लोगों ने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी, सीटीएफटी प्रॉपर्टी जो हमने वहां पे देखी थी वो ये होती है. इफ आई स्केल, इफ आई अप्लाई स्केलिंग इन द टाइम डोमेन, देन व्हाट हैपेंस इन द फ्रीक्वेंसी डोमेन. उसका एक्सप्रेशन ये था.
अगर मैं टाइम डोमेन में स्केलिंग करूंगा तो फ्रीक्वेंसी डोमेन में जो स्पेक्ट्रम है वो भी स्केल होगा, लेकिन इनवर्सली अगर टाइम डोमेन में मैं एक्सपेंशन कर रहा हूँ तो फ्रीक्वेंसी डोमेन में कंप्रेशन होगी, और अगर टाइम डोमेन में मैं कंप्रेशन कर रहा हूँ तो फ्रीक्वेंसी डोमेन में एक्सपेंशन होगी। ये हमने प्रॉपर्टी पढ़ी थी वहां पे लास्ट चैप्टर। नाउ द डिस्क्रीट टाइम वर्जन ऑफ दिस प्रॉपर्टी इज दिस वन, टाइम एक्सपेंशन, एक्स के एन इज इक्वल टू एक्स ई के ओमेगा नॉट। अब देखो एक बार याद रखो, डिस्क्रीट टाइम केस में यहाँ पे दो सिनेरियोस थे, यहाँ पे ये जो एक्सप्रेशन थी दो सिनेरियोस के लिए लिखी जाती थी। एक सिनेरियो था व्हेन ए इज लेस देन वन एंड द सेकंड वन व्हेन ए इज ग्रेटर देन, ठीक है, ए इज लेस देन वन एंड ए इज ग्रेटर देन वन। अब डिस्क्रीट टाइम केस में ए लेस देन वन पॉसिबल नहीं है, क्योंकि डिस्क्रीट टाइम केस में बेटा जी आप सिर्फ इंटीजर्स यूज कर सकते हैं। So this is not an integer. When a is less than 1, it means the value of a is something like 0.98 or something. Okay? That is not an integer. So this scenario is not possible in the discrete time domain when we say that a is less than 1. So the possibility is this case. When a is less than 1, this is okay. Ye discrete time mein ho sakta hai. Lekin us case mein bhi, it has to be integers. A could be 2, 4, 6, 3, like this. Okay? तो पहली बात यह कि a less than 1 वाला केस यहाँ पे कंसीडर नहीं किया जा सकता। व्हाई? क्योंकि इट्स नॉट एन इंटीजर और यहाँ पे इंटीजर्स होने चाहिए। ओके, नाउ पहले हम ये देखते हैं जो x k n है इसका क्या मतलब है। x k n इसकी डेफिनेशन ये है, x k n इज इक्वल टू x n over k if n is a multiple of k, ये इसकी definition है, and it's zero if n is not a multiple. हो गया, एक्स के एन की मैंने डेफिनेशन यहां पे लिखी है, अभी इस पर ड्रॉ करके भी थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। इसकी डेफिनेशन ये है कि एक्स के एन इज इक्वल टू एक्स एन ओवर के इफ एन इज अ मल्टीपल ऑफ के एंड इट्स जीरो इफ एन इज नॉट अ मल्टीपल ऑफ के। ओके, मैं आपको एक सिग्नल दे रहा हूं और आप लोग ड्रॉ करने की कोशिश करें। दिस इज माय सिग्नल एक्स ऑफ एन एंड द सिग्नल इज समथिंग लाइक दिस। ओके गाइस, ये मेरे पास x ऑफ n है, 0, 1, 2, माइनस 1, माइनस 2, ये वैल्यूज 1 है और ये वैल्यूज 2, ठीक हो गया। एंड यू आर आस्क्ड टू ड्रॉ x 2 ऑफ n, x 2 ऑफ n, ये हमने ड्रॉ कर लिया। ओके, तो देखते हैं x2 n हम किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, तो क्या मतलब। ये देखो, पहले ये डेफिनेशन लगाएंगे हम, यहाँ पे k की वैल्यू क्या है, 2 है, ठीक है, व्हाट्स द वैल्यू ऑफ k, द वैल्यू ऑफ k इज 2। सो लेट्स फर्स्ट ट्राई टू ड्रॉ x2 n, मुझे ड्रॉ करना है, सो लेट्स ट्राई टू फाइंड आउट व्हाट विल बी x2 0, व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ x2 0। x2 0 is going to be equal to x 0 over 2, which is x 0, or x 0 ki kya value hai, its value is 2, x 0 ki kya value hai, 2, theek hai, aage dekhte hain, x 2 1, so this is x 1 over 2, अब ये क्या डेफिनेशन लिखी है कि इफ एन इज नॉट अ मल्टीपल ऑफ के, यहाँ पे एन इज नॉट अ मल्टीपल ऑफ के, इन दैट सिनेरियो दैट इज सिंपली इक्वल टू जीरो। एक और लिखता हूं, एक्स
2, 2. The value of n is 2, the value of k is also 2. So that means x 2 over 2. That is x of 1. X of 1 किसके equal है? 1 के equal. Yeah. चले नहीं, बाकी लिखेंगे अब आप लोग खुद. Write down x 2, 3. ये बताएं क्या आएगा? Then write down x 2, 4. ये बताएं क्या आएगा? ठीक है, and then write one more which is x 2, 5. शाबाश, करें. सर पहले में जीरो, पहले में जीरो आ जाएगा. एक्स टू थ्री में क्या आएगा बताएं? सर जीरो आ जाएगा. जीरो आ जाएगा, उसकी रीजन ये है कि यहाँ पे जब मैं लिखूंगा तो ये इसका मल्टी इज नॉट अ मल्टीपल ऑफ टू, सो दैट मींस इसका आंसर जीरो. अगले का बताएं शाबाश. सर अगले में टू आ जाएगा. पहले बताएं यहाँ पे किसका लिखेंगे? एक्स फोर ओवर टू. ठीक है, एक्स ऑफ टू की क्या वैल्यू है? टू. ये सर टू है हो गया. और फाइनली इसमें क्या आएगा सर? वो भी जीरो आ जाएगा. 5 by 2 हो गए, 2.5 को तो होता नहीं है, तो वो भी जीरो हो जाएगा. बिल्कुल ठीक है, बराबर बोले 4. ओके, 4 भी जैसा था. तो ये आपके पास सिग्नल आ गया. अब अगर मैं इसको ड्रॉ करूं तो आप ये देखोगे, अगर मैं इसको ड्रॉ कर लूं यू वुड फाइंड आउट ये बेसिकली सिग्नल एक्सपैंड हो चुका है. तो जीरो पे वैल्यू 2 है, 0 पे 2 है, 1 पे 0, 2 पे 1, 3 पे 0, 4 पे 2, 2. ये चीज इसी तरीके से अगर मैं इधर ड्रॉ करूं तो माइनस 1 पे यही देगी, माइनस 2 पे यही आएगी, माइनस थ्री पे फिर ये रहेगी और माइनस फोर पे ये चीज आएगी. तो दिस इज एक्सपेंशन, ये एक्सपेंशन ऑपरेटर है, टाइम एक्सपेंशन. ये जो एक्स के एन है, दिस इज टाइम एक्सपेंशन. ठीक है, ये एक्स ऑफ एन था, ये एक्स टू एन है. सो व्हाट यू हैव सीन इज कि यहाँ पे सैंपल्स के दरमियान, व्हाट यू कैन से इज कि सैंपल्स के दरमियान स्पेसिंग बढ़ गई है. ठीक है, सैंपल्स के दरमियान स्पेसिंग बढ़ गई है, दैट इज व्हाई इट्स कॉल्ड टाइम एक्सपेंशन. तो इसी तरीके से आप x3n भी निकाल सकते हैं, आप x4n भी निकाल सकते हैं, आप इसी तरीके से x5n भी निकाल सकते हैं. जब आप x3n निकालेंगे तो उस केस में आपके पास सैंपल्स के दरमियान दो दो की स्पेसिंग बढ़ जाएगी. ठीक है, देयर विल बी अनदर डॉट इन बिटवीन दीज टू, तो वो x3n बनेगा. अच्छा, अब हम देखते हैं कि x2n जो कि हमने पहले ये देख लिया कि ये जो xkn है ना, दिस इज बेसिकली एन एक्सपेंशन ऑपरेटर. ये एक एक्सपेंशन ऑपरेटर है. So now the important question or the remaining question is कि इसका Fourier transform किस तरह का होगा? अगर इसका Fourier transform है x e j omega, x2n का Fourier transform किस तरह का होगा? So according to this, इसका transform जो होगा that is going to be x e j 2 omega. अब इसका क्या मतलब है? What does that mean? ये हम देखते हैं. Okay. देखें, x e j omega पीरियोडिक था विद पीरियड 2 पाई, और जो x e j k omega है दैट इज ऑल्सो पीरियड पीरियोडिक. ये भी पीरियोडिक है, बट इट्स पीरियोडिक विद पीरियड 2 पाई ओवर के. ये फर्क है दोनों में. मतलब ये कि अगर आप, चलो मैं ड्रॉ करता हूं फिर समझा क्लियर हो जाएगा. अगर x ऑफ n का ट्रांसफॉर्म था इस तरह का, दिस इज माइनस पाई टू पाई. अगर x ऑफ n का ट्रांसफॉर्म था इस तरह का, ठीक है, इसके बाद रेपिटेशन शुरू हो जाएगी. ठीक है, ये आ गया जीरो. सो दिस इज वन पीरियड,
अगर x of n का ट्रांसफॉर्म x e j ओमेगा ये है तो x 2n क्योंकि x e j 2 ओमेगा है, इसका ट्रांसफॉर्म किस तरह का आप ड्रॉ करो, इसका ट्रांसफॉर्म होगा कुछ इस तरह। So, क्या क्या इम्प्लीकेशन क्या आई है टाइम डोमेन में, स्पेशल डोमेन में हमने क्या किया एक्सपेंशन, तो फ्रीक्वेंसी डोमेन में क्या हो रहा है एनीवन कंप्रेशन, कंप्रेशन यहां से आप देख सकते हो कि फ्रीक्वेंसी डोमेन में कंप्रेशन हो रही है, ठीक है, टाइम डोमेन में एक्सपेंशन, फ्रीक्वेंसी डोमेन में कंप्रेशन, ये भी पीरियोडिक है लेकिन इसका पीरियड कम है। ये देखो ये पीरियोडिक है विद पीरियड 2 पाई एंड दिस इज पीरियोडिक विद पीरियड 2 पाई ओवर के, ये फर्क है दोनों में, ठीक है, दिस इज पीरियोडिक विद पीरियड 2 पाई ओवर के, तो इसका मतलब है कि उसी तरीके से पीरियोडिक आएगा लेकिन ये रेपिटेशन जल्दी होना शुरू हो जाएगी, सो बेसिकली दिस इज कंप्रेशन और यही इम्पैक्ट हमने कॉन्टिन्यूस टाइम डोमेन में भी देखा है कि जब भी आप टाइम डोमेन में एक्सपेंशन करोगे तो फ्रीक्वेंसी डोमेन में जो स्पेक्ट्रम है वो कंप्रेस होना शुरू हो जाएगा एंड दैट इज एग्जैक्टली व्हाट इज हैपनिंग ओवर हियर, तो दिस इज द टाइम एक्सपेंशन प्रॉपर्टी क्योंकि ये यहां पे लिखी है, दिस इज द ओनली थिंग व्हिच इज डिफरेंट फ्रॉम द प्रीवियस चैप्टर, बाकी सारी चीजें सेम है। फाइनली कंक्लूड कर रहा हूं यहां पे इसको आर्टिकल को, इनफैक्ट चैप्टर कंक्लूड कर रहा हूं, सिर्फ दो चार प्रॉब्लम्स रह गई हैं जो कि मैं नेक्स्ट टाइम आप लोगों से डिस्कस करूंगा, चैप्टर कंक्लूड नहीं हुआ, आर्टिकल कंक्लूड कर रहा हूँ। कॉन्वोल्यूशन एंड मल्टीप्लिकेशन प्रॉपर्टी, बिल्कुल उसी तरीके से अगर आपके पास कोई भी दो सिग्नल हैं जो कि कॉन्वॉल्व हो रहे हैं स्पेशल डोमेन में तो फ्रिक्वेंसी डोमेन में सिंपली उनके जो ट्रांसफॉर्म्स हैं वो मल्टीप्लाई हो जाएंगे, ये कॉन्वोल्यूशन प्रॉपर्टी है। और इसका काउंटर पार्ट अगर टाइम डोमेन में कोई भी दो सिग्नल मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो फ्रीक्वेंसी डोमेन में वो दोनों आपस में क्या होंगे कॉन्वॉल्व होंगे, और ये 1/2 का फैक्टर, तो ये कॉन्वोल्यूशन मल्टीप्लिकेशन प्रॉपर्टी है, ये प्रॉपर्टीज आप लोगों ने कॉन्टिन्यूस टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म केस में भी आप लोगों ने इसी तरह देखी है, वहां पे भी यही थी कॉन्वोल्यूशन इन टाइम और स्पेशल डोमेन रिजल्ट्स इन मल्टीप्लिकेशन इन द फ्रीक्वेंसी डोमेन, मल्टीप्लिकेशन इन द टाइम और स्पेशल डोमेन रिजल्ट्स इन अ कॉन्वोल्यूशन इन द फ्रीक्वेंसी डोमेन, दैट इज द कॉन्वोल्यूशन एंड मल्टीप्लिकेशन। ओके जी, विद दिस वी विल कंक्लूड टूडेज लेक्चर, आपकी सिर्फ दो से तीन प्रॉब्लम रह गई है इस चैप्टर की जो कि एग्जाम्पल्स ऑफ प्रॉब्लम जो कि मैं नेक्स्ट टाइम डिस्कस करूंगा, अपार्ट फ्रॉम दैट द चैप्टर हैज बीन कंक्लूडेड नाउ, चैप्टर 5 आपका कंक्लूड हो चुका है। आई हैव प्रोवाइडेड के ओके, लेट मी फर्स्ट क्लोज द रिकॉर्डिंग।